آله وصحبه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. چونکہ آج قصیدہ بردہ شریف کے متعلق کچھ عرض کرنا ہے، اور اس کے ہر شعر کے ساتھ یہ شعر جو درود شریف پر مشتمل ہے بڑے ذوق شوق سے پڑھا جاتا ہے، آپ اس کو دو تین مرتبہ پڑھیں. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. آپ کچھ جھجھکتے ہیں، کچھ شرماتے ہیں، یہ تو درود شریف ہے اور یہ قصیدہ بردہ شریف کے ہر شعر کے ساتھ یہ پڑھا جاتا ہے، تو اس لیے ذرا جھوم جھوم کے ذوق شوق سے پڑھیے. مولا یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. میں نے آپ حضرات کے سامنے آیہ کریمہ تلاوت کی ہے جو آپ ہمیشہ سنتے رہتے ہیں. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے صلات بھیجتے رہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، صلوا علیہ، صلات بھیجو ان پر، وسلموا تسلیما، اور سلام بھیجو، سلام بھیجو. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. آیہ کریمہ کا ترجمہ آپ حضرات نے سنا کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام پر صلات بھیجتے رہتے. صلات کے معنی کیا ہے؟ تو بعض علماء نے صلات کے معنی کی یہ ہے رحمت، کہ اللہ اور اللہ کے فرشتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت بھیجتے. تو اگر صلات کے معنی رحمت کے ہوں تو پھر آگے اللہ ہمیں یہ فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو، تم بھی نبی کریم پر صلات بھیجو، یعنی رحمت بھیجو. تو ہم نبی کریم پر کیا رحمت بھیجیں گے؟ جو رحمت للعالمین ہے اس پر ہم گناہگار سیاہکار کیا رحمت بھیجیں گے؟ تو علماء یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی جو رحمت بھیجتا ہے
تو اللہ تعالیٰ کے رحمت بھیجنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نبی کریم کے درجے بلند کرتا ہے، نبی کریم پر اپنی رحمتیں نازل کرتا ہے۔ فرشتوں کا درود بھیجنا اور ایمان والوں کا درود بھیجنا یہ ہے کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتی ہیں کہ اے اللہ تو اپنے نبی پر رحمت بھیج اور ان کے درجات بلند کر۔ چلیے ہم مانتے ہیں کہ یہ مطلب بھی صحیح ہے، علماء کرام نے بیان فرمایا ہے، علماء جو بھی بیان فرمائیں وہ سر آنکھوں کا۔ لیکن یاد رکھیے کہ لفظ صلات اور رحمت آپس میں الگ الگ ہیں، جیسے کہ اللہ فرماتا ہے اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر ان کے رب کی طرف سے صلات اور رحمت ہے۔ اولئک علیہم، یہ وہ لوگ ہیں کہ ان پر صلوات من ربہم ورحمہ۔ تو صلات اور رحمت کے درمیان جو واو ہے یہ واو عاطفہ ہے، اور اہل علم جانتے ہیں کہ اصل عطف میں یہ ہے کہ معطوف اور معطوف علیہ میں مغایرت ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ صلات الگ چیز ہے، رحمت الگ چیز ہے۔ تو اگر صلات کے معنی ہم رحمت کے کر دیں تو معلوم ہوا کہ صلات رحمت ہے، اور اللہ نے صلات کو الگ بیان کیا، رحمت کو الگ بیان کیا۔ تو میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ اگرچہ علماء نے جو معنی بیان کیے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے، لیکن کوئی 14ویں صدی کا عالم نہیں، کوئی 12ویں صدی، کوئی 11ویں صدی، کوئی 10ویں صدی کا نہیں، بلکہ حضرت ابو العالیہ جو تابعی ہیں ان کا قول صحیح بخاری شریف کے اندر موجود ہے، کسی چھوٹی کتاب میں بھی نہیں، حدیث کی سب سے بڑی کتاب صحیح بخاری شریف کے اندر حضرت ابو العالیہ جو تابعی ہیں ان کا یہ قول ہے کہ صلات کے معنی ثناء اور تعریف کے۔ حضرت ابو العالیہ جو تابعی ہیں وہ کیا فرماتے ہیں کہ صلات کے معنی ثناء اور تعریف کے۔ تو اس لحاظ سے اس آیت کا مطلب کیا ہوگا، حضرت ابو العالیہ جو تابعی ہیں وہ فرماتے ہیں صلات کے معنی ثناء اور تعریف کے ہیں، تو اب آیت کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف اور ثناء کرتے رہتے۔ تو اے ایمان والو، تم بھی نبی کریم کی تعریف اور ثناء کرو اور ان پر سلام بھیجو۔ تو اس لحاظ سے ہم جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف کرتے ہیں، ثناء کرتے ہیں، یہ خود اللہ تعالی کا حکم ہوا، کیونکہ صلات کے معنی تعریف اور ثناء کے ہیں۔ اور اللہ فرماتا ہے ایمان والوں میرے محبوب پر صلات بھیجو، یعنی ان کی ثناء اور تعریف کرو، اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ ان پر سلام بھیجو۔ اسی بات کے ہم جلسہ کرتے ہیں تو پہلے نبی کریم کی ثناء اور تعریف کرتے ہیں اور بعد میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر سلام بھیجتے ہیں۔ اس لحاظ سے بھی ہمارا یہ عمل اس آیہ کریمہ کی تعمیل ہوگا، اس حکم الہی کی تعمیل ہوگا۔ اچھا، اب ذرا غور کیجئے، بڑی پیاری بات عرض کرتا ہوں، صلات کے معنی ثناء اور تعریف کے۔ اللہ ہمیں فرماتا ہے کہ تم میرے نبی کی ثناء اور تعریف کرو، اور ہم کیا کہتے ہیں، اللہم صلی علی محمد، اے اللہ تو نبی کریم پر صلات بھیج، اور صلات کے معنی تعریف کے۔ تو مطلب کیا ہوا کہ اے اللہ تو نبی کریم کی تعریف اور ثناء کر، یہ ہم کیوں کہتے ہیں،
इसलिए कि ऐ अल्लाह हम नबी करीम की तारीफ क्या करेंगे, हम नबी करीम की सना क्या करेंगे, जबकि हम नबी करीम के दर्जे और मर्तबे को जानते ही नहीं, उनके दर्जे और मर्तबे को तू ही जानता है, तो तू ही उनकी सना और तारीफ कर, क्योंकि जो तू तारीफ करेगा, जो तू सना करेगा, वो बिल्कुल उनकी शान के मुताबिक होगी। हमें जब उनकी शान का पता ही नहीं है तो हम उनकी तारीफ और सना क्या कर सकते। गालिब एक मशहूर शायर हुआ, उसने बड़ा प्यारा शेर कहा, कहते हैं गालिब सनाए ख्वाजा बयज़दां गुदाश्ते, गालिब मैंने नबी करीम की सना और तारीफ अल्लाह पर छोड़ दी, गालिब सनाए ख्वाजा बयज़दां गुदाश्ते, कहां दाते पाक मर्तबा दाने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए कि वो जात ही नबी करीम के मर्तबे को जानती है, तो वो जात ही तारीफ कर सकती है, हम क्या तारीफ कर सकते हैं। और आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मौलाना शाह अहमद रजा फाजले बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, फरमाते हैं ऐ रजा खुद साहिबे कुरआन है मद्दाहे हुजूर, ऐ रजा खुद साहिबे कुरआन है मद्दाहे हुजूर, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की, तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह की, ऐ रजा जब साहिबे कुरान अल्लाह ताला नबी करीम अलैहिस्सलाम की तारीफ करता है, तो जिसकी तारीफ अल्लाह करे तू उसकी तारीफ क्या कर सकता है। तो देखो हुजूर अलैहिस्सलाम की तारीफ करने का अल्लाह ताला हुक्म देता, एक बात, और दूसरी बात यह है कि आप जानते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब तक सबसे ज्यादा प्यारा न समझा जाए आदमी मोमिन नहीं बन सकता। अपने मां बाप से, औलाद से, बहन भाइयों से, बीवी से, माल से, मकान से, अपने धंधे से, यहां तक कि अपनी जान से भी जब तक ज्यादा प्यारा हुजूर अलैहिस्सलाम को न समझा जाए ईमान कामिल नहीं होता। तो मोमिन वो है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज्यादा प्यारा समझता है। और बोलो भाई प्यारे की तारीफ होती है, महबूब की तारीफ होती है, तो मुहिब खुश होता है या नहीं? मैं कहता हूं मोहब्बत की अलामत यह है कि मुहिब को अपने महबूब के जिक्र में जितनी लज्जत आती है उतनी लज्जत किसी और चीज में नहीं है। वो ये चाहता है कि हर वक्त मेरे सामने मेरे महबूब का जिक्र होता रहे, ये मोहब्बत की अलामत। और बाद लोगों को हुजूर का जिक्र अच्छा ही नहीं लगता, हुजूर का हुजूर की तारीफ सुन ही नहीं सकते, जहां हुजूर की तारीफ शुरू ही उठकर चल दी है। तो क्यों? इनको हुजूर की तारीफ इसलिए अच्छी नहीं लगती कि इनके दिल में हुजूर की मोहब्बत नहीं, और जब मोहब्बत नहीं तो फिर ईमान भी नहीं, क्योंकि ईमान तो कामिल उस वक्त होता है जबकि नबी करीम की मोहब्बत सबसे ज्यादा हो। और मोहब्बत की ये अलामत है, ये मैं नहीं कहता, खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मन अहब्बा शैयन अक्सर जिक्रहू, जिसको जिससे ज्यादा मोहब्बत होती है वो उसका जिक्र सबसे ज्यादा करता है। तो जिनको नबी करीम अलैहिस्सलाम से सबसे ज्यादा मोहब्बत है वो नबी करीम का सबसे ज्यादा जिक्र करती, और जो सुन ही नहीं सकते तो मालूम हुआ कि उनको मोहब्बत नहीं। तो जिन लोगों ने नबी करीम की तारीफ की उन्होंने अल्लाह से दर्जे और मर्तबे पाए। मेरा तुम्हारा कोई महबूब हो तो उसकी कोई तारीफ करे तो हमें कितना अच्छा लगता है। इसी तरह जो नबी करीम की तारीफ करते हैं वो अल्लाह ताला को बहुत अच्छे लगते हैं, अल्लाह उन पर करम करता। तो कसीदा बुर्दा शरीफ शुरू करने से पहले
मैं आप हजरात की खिदमत में अर्ज करूं कि ये कसीदा किस वजह से लिखा गया, क्यों लिखा गया, इसको कसीदा बुर्दा शरीफ क्यों कहती है और इस कसीदे की मकबूलियत का क्या आलम। देखो हजरत इमाम अबू अब्दुल्ला शरफुद्दीन मोहम्मद बिन सईद बिन हम्माद अल बोसील रजी अल्लाह ताला अन्हु, नाम उनका था मोहम्मद, कुनियत अबू अब्दुल्ला, लकब शरफुद्दीन, ये बुजुर्ग बहुत बड़े आलिम फाजिल अपने जमाने के मुहद्दिस बुजुर्ग थे। और ये कब हुए हैं, ये हुए हैं 608 हिजरी में, 608 हिजरी में इनकी विलादत हुई और 695 हिजरी में इनकी वफात हुई, यानी नबी करीम अलैहिस्सलाम की वफात शरीफ के 600 साल बाद में पैदा हुए। बोलो भी कब पैदा हुए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के 600 साल बाद। बहुत बड़े आलिम फाजिल बुजुर्ग थे, मुहद्दिस थे, इनको मर्ज़े फालज हो गया। जब फालज हो गया, डॉक्टरों हकीमों से इलाज करवाया, फायदा नहीं हुआ। जब मायूस हो गए, इलाज करवा के मायूस हो गए कि अब आराम नहीं आएगा, तो चारपाई पर पड़े रहते थे, तो ख्याल आया कि दुनिया के तबीबों ने तो जवाब दे दिया है, तबीबे दो जहान की बारगाह में दरख्वास्त करो, तबीबे दो जहान हुजूर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में इल्तिजा और दरख्वास्त करूं कि या रसूल अल्लाह, सारे तबीबों ने हकीमों ने जवाब दे दिया है, आराम नहीं आ रहा और मैं चारपाई पर पड़ा हुआ हूं, आप मुझ पर करें, आप मेहरबानी फरमाएं, सरकार से मदद मांगूं, सरकार से दरख्वास्त करूं, सरकार की बारगाह में फरियाद करूं। तो इन्होंने हुजूर की बारगाह में इल्तिजा और फरियाद की, और इल्तिजा और फरियाद करने से पहले हुजूर की तारीफ और सना की, हुजूर की शान बयान की, वो मैं आपको चंद अशार बताऊं। सरकार की बड़ी तारीफ, शान बयान की कि अल्लाह ने आपको क्या दर्जा मर्तबा दिया है, फिर उसके बाद फरियाद की कि हुजूर अब मुझ पर करम करें, आपके सिवा कोई नहीं जिसकी मैं पनाह लूं, इस कायनात में आपके सिवा मेरा कोई नहीं है जो इस मुसीबत और इस तकलीफ के वक्त मेरी दस्तगीरी करे, तो आप मुझ पर करम करें। चारपाई पर पड़े पड़े अपने मुल्क मिस्र से हुजूर को पुकारा, या अकरमल खल्के माली मन अलूजो बेही सिवा का इंदा हुलूल हादिसिल्ला ममी, ये शेर है, पुकारा हुजूर, याद रहे, या भी कह रहे, या अकरमल खल्के, ऐ सारी मखलूकात से ज्यादा बुजुर्ग, माली मन अलूजो बेही सिवा का इंदा हुलूल हादिसिल्ला ममी, ऐ सारी मखलूकात से बुजुर्ग तरीन, आपके सिवा कोई ऐसा नहीं जिसकी पनाह लूं, जिससे मदद मांगूं इस आम मुसीबत और हादसे के वक्त, तो हुजूर मेरी फरियाद सुनिए, मुझ पर करम कीजिए। जब हुजूर को पुकारा, कसीदा मुकम्मल कर लिया,
तो इमाम फरमाते हैं कि मैं रात को सो गया, मैंने ख्वाब देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ, हुजूर तशरीफ फरमा है, हुजूर की खिदमत अकदस में बड़े बड़े जलीलुल कदर हजरात बैठे हैं, महफिल लगी हुई। इमाम बुशीरी फरमाते हैं खुशकिस्मती से मैं भी उस महफिल में हाजिर था, मैंने ख्वाब में अपने आप को उस महफिल में हाजिर देखा। तो हुजूर ने फरमाया बुशीरी जो कसीदा तूने हमारी मदा में लिखा है वो हमें पढ़ के सुना। इमाम फरमाते हैं मैंने वो कसीदा पढ़ना शुरू कर दिया, कोई छोटा कसीदा नहीं है, देखो कसीदा पढ़ना शुरू कर दिया। तो इमाम शरफुद्दीन फरमाते हैं मैं पढ़ रहा था और हुजूर इस तरह झूम रहे थे जैसे सुबह के वक्त ठंडी हवा चलती है तो उस ठंडी हवा से दरख्तों की डालियां झूमती हैं, इस तरह सरकार सुनकर झूम रहे खुश हो रहे। तो फरमाते जब मैंने कसीदा पूरा कर लिया सरकार ने मेरे जिस्म मुबारक पर हाथ और मुझे अपनी चद्दर मुबारक उतार कर अता फरमाया। इमाम फरमाते हैं जब मेरी आंख खुली तो कसम खुदा की मैं बिल्कुल तंदुरुस्त, ऐसा था जैसा कि गोया मुझे फालिज हुआ ही नहीं है, और वो चद्दर जो हुजूर ने मुझे दी थी वो मेरे हाथों पर, चूंकि हुजूर ने चद्दर अता फरमाई तो इस वास्ते इस कसीदे का नाम हो गया कसीदा बुर्द, क्योंकि बुर्द कहते हैं चद्दर को। मुल्के यमन में चद्दरें बनती थी धारीदार, जिसको मुखत्तत भी कहते थे, वो चद्दर नबी करीम ने उनको अता फरमाई। तो इस वास्ते इस कसीदे का नाम हो गया कसीदा बुरबा। इमाम ने किसी को ये बताया नहीं था कि मैंने कसीदा लिखा है, मैंने हुजूर की बारगाह में फरियाद की है। जब बेदार हुए तंदुरुस्त थे, चद्दर पास थी, उठे और उठकर खुद वुजू किया, शुक्राने के नफल पढ़े, तहज्जुद अदा की। फरमाते हैं जब फजर का वक्त हुआ तो किसी ने मेरा दरवाजा खटखटाया, तो मैं खुद दरवाजा खोलने के लिए गया, एक तो ये कि चल भी नहीं सकते। फरमाते हैं जब मैंने दरवाजा खोला तो दरवाजे पर एक फकीर खड़ा था, उसने कहा शरफुद्दीन वो कसीदा मुझे लिखकर दे दो जिसका पहला शेर है अमिन तज़क्कुरे बेजीरानी। इमाम फरमाते हैं मैं हैरान हो गया कि मैंने तो ये किसी को बताया ही नहीं, किसी को सुनाया ही नहीं, ये जो मैंने कसीदा लिखा है इसका किसी को इल्म नहीं, इसको किसने बता दिया कि मैंने एक कसीदा लिखा जिसका पहला शेर ये है। तो उस फकीर ने कहा कि आप ताज्जुब न करें, जब आप रात रसूलुल्लाह की महफिल में ये कसीदा पढ़ रहे थे तो मैं भी उस महफिल में था, मैं भी उस महफिल में था, और मैं इसलिए इसको लेने आया हूं कि ये कसीदा रसूलुल्लाह ने बड़ा पसंद किया। शरफुद्दीन तुम देख रहे थे हुजूर कैसे झूम रहे थे, तो मैंने ख्याल किया कि ये कसीदा हुजूर को बड़ा पसंद है, बड़ा प्यारा है, इसलिए ये कसीदा मुझे दे। इमाम शरफुद्दीन फरमाते हैं कि मैंने देखा कि ये हुजूरी वाला शख्स है, ये उस मजलिस में था तो इसका बड़ा दर्जा मर्तबा है, तो मुझे इनकार नहीं करना चाहिए, आपने उनको लिख कर दे दी। फिर जो वक्त का बादशाह था उसको इस बात का पता चल गया कि शरफुद्दीन को सेहत और शिफा हो गई इस कसीदे के लिखने की बरकत से, और ये कसीदा हुजूर ने इस तरह पसंद फरमाया और चद्दर अता फरमाई। तो फिर उस वक्त के मुसलमान बादशाह ने इमाम साहब से कहा कि जो चाहो मुझसे हदिया ले लो,
सोना चांदी हीरे जवाहरात ले लो और ये कसीदा मुझे दे, जो हुजूर को पसंद। तो उन्होंने फिर बहुत ज्यादा दौलत देकर अदियतन तो फतन इमाम सरकुती ने कुछ बेचा नहीं, बल्कि बादशाह ने अकीदत मोहब्बत से कि मुझे वो कसीदा मिल रहा है जो नबी करीम को पसंद है, ओ इमाम साहब को बहुत ज्यादा कुछ दिया और ये कसीदा मुबारक लिया और इसको सोने के पानी के साथ लिखो ताजीम। उसके बाद ये फिर आहिस्ता आहिस्ता कसीदा है। ये कसीदा उम्मत के उलमा में बड़ा मकबूल है, लोग इसका वजीफा करते हैं, बतौरे वजीफा इसको पढ़ते। शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी इसका वजीफा करते थे और अपने मुरीदों को इसके पढ़ने की इजाजत देते। मुझे एक मरतबा मुल्क शाम में जाने का इत्तेफाक हुआ दमिश्क, तो दमिश्क में हजरत मौलाना अब्दुल वहाब अस्सलाही रहमतुल्लाह ताला अलैह उनके पास मैं ठहरा हुआ। वो बड़े बुजुर्ग थे, साहिब सिलसिला थे। उस वक्त उन्होंने 46 हज किए हुए थे, 46। सुर्ख चेहरा था, सफेद दाढ़ी थी, 46 हज किए हुए। ये बात है 1962 की, जब मैं गया आज से 14 साल पहले। तो उनके यहां इस कसीदा मुर्दा शरीफ का रोजाना खत्म होता था। उनके मुरीदीन बैठ जाते थे हल्का बांधकर, एक एक शेर पढ़ते इस कसीदे को, एक शेर कसीदे का पढ़ा और फिर पढ़ा मौला या सल्ले व सल्लिम दाएमन आबादन आला हदी बेका खैरिल खल्के कुल्लेहमी। फिर इसका एक शेर, फिर यही शेर, हर शेर के साथ दुरूस। ये जो है ना मौला या, ये दुरूस शरीफ है, ऐ हमारे मौला सल्ले व सल्लिम दाएमन अबदन, ऐ हमारे मौला सलात और सलाम भेज हमेशा हमेशा। किस पर? अला हबीबे का, अपने हबीब पर, खैरिल खल्के कुल्लेहमी, जो तेरी सारी मखलूक में सबसे ज्यादा बेहतर। तो ये शेर नहीं बल्कि ये दुरूस शरीफ। और फर्ज कर लीजिए कि आज इस मजलिस में हम 100 मरतबा ये पढ़ें, तो एक मरतबा दुरूद पढ़ा जाए तो हदीस शरीफ में आता है कि अल्लाह ताला का उस पर 10 मरतबा दुरूद आता है, 10 गुना माफ हो जाते हैं, 10 नेकियां नामा अमाल में लिखी जाती हैं, 10 दर्जे बुलंद हो जाते हैं। 100 हाजतें पूरी होती हैं 70 दुनिया में और 30 आखिरत में। और जो हुजूर पर एक मरतबा सलाम भेजी उस पर 10 मरतबा अल्लाह का सलाम आता है। हुजूर सलाम का जवाब देते हैं, अल्लाह के फरिश्ते सलाम का जवाब देते हैं। तो ये जो है ना, इसको शेर ना समझो, ये दुरूद शरीफ है। तो इसको मेरे साथ मिलकर पढ़ते रहना। ये कसीदा बुर्दा शरीफ जो है, ये ऐसा मकबूल कसीदा है जैसा कि मैंने आपको बताया कि बड़े बड़े उलमा बुजुर्ग इसको बतौरे वजीफा पर। और मजे की बात यह है कि ये जो मेरे पास है कसीदा बुर्दा, इसका नाम है इतर अल बुर्दा फी शरह अल बुर्दा। देवबंद के मौलवी जुल्फिकार अली साहब, जो देवबंद में शेखुल अदब थे, उन्होंने इसकी शरह ली। ये मौलवी अशरफ अली साहब थानवी की तस्नीफ है। इसके अंदर इन्होंने जगह जगह इसी कसीदे शरीफ के अशार लिखे। और ये भी लिखा है कि इनको मर्ज फालिज हो गया था तो ये कसीदा इन्होंने लिखा, यानी नबी करीम की तारीफ की। तो फिर नबी करीम ने मेहरबानी फरमाई, दस्ते मुबारक फेरा और उनको शिफा हो गई और चद्दर अता फरमाई। ये थानवी साहब ने भी लिखा है। ये दो किताबें मैं इसलिए लाया हूं कि आपको पता चल जाए कि ये जो बिदअत और शिर्क के चक्कर हैं ये अब चले हैं। पहले लोग जो थे
वो हुजूर की सना करते थे, तारीफ करते थे, हुजूर का उन पर करम होता था। और इस बात को मुखालिफीन भी मानते। कसीदा गुर्दा शरीफ को शुरू करने से पहले एक बात मैं चाहता हूं और भी आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि आपको पता चले, बगदाद शरीफ में एक बहुत बड़े बुजुर्ग मुहद्दिस हुए हैं जिनका नाम था हजरत अबू बकर बिन मुजाहिद। उलमा जो उलूमे दीनिया की किताबें पढ़ते रहते हैं वो जानते हैं कि इल्मे हदीस में उनका पाया कितना बुलंद था। हजरत अबू बकर बिन मुजाहिद अपने वक्त के बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े फकीर और आलिम, उनकी खिदमत में बड़े बड़े उलमा का मजमा हर वक्त रहता है। तो वो बैठे हुए उलमा का मजमा, एक बुजुर्ग जो मजजूब थे जिनको कहते हैं हजरत शिबली, बगदाद शरीफ में हुए हैं हजरत शिबली, उनका भी मदार थी। तो वो हजरत शिबली तशरीफ ले, जब वो आए तो ये हजरत अबू बकर बिन मुजाहिद जो बहुत बड़े आलिम फाजिल मुहद्दिस, ये उनकी ताजीम के वास्ते खड़े हो गए। जब ये खड़े हुए तो सारी मजलिस को खड़ा होना पड़ा, सारे उलमा सारे मुहद्दिस जितने थे उनको भी खड़ा होना पड़ा, सब खड़े हो गए। हजरत अबू बकर बिन मुजाहिद ने आगे बढ़कर हजरत शिबली को अपने सीने से लगाया और उनके माथे को चूमा और आगे बढ़कर इस्तकबाल करने के बाद, मुआनका करने के बाद, चूमने के बाद उनको लाए और जहां खुद बैठे हुए थे वहां बिठाया, अपने बैठने की जगह पर बिठाया और बड़े अदब के साथ उनके पास बैठ गए। थोड़ी देर के बाद हजरत शिबली ने कहा कि मैं जाऊंगा, वो उठकर चले गए। जब वो चले गए तो बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े मुहद्दिस जो खिदमत में हाजिर थे उन्होंने कहा, हजरत ये तो पागल है, ये तो एक दीवाना है, सारे बगदाद वाले इसको पागल और दीवाना समझते, और आप इतने बड़े मुहद्दिस, इतने बड़े बुजुर्ग होकर उसकी ताजीम के लिए उठे, उसको गले लगाया, उसके माथे को चूमा और उसकी इतनी ताजीम की, तो इसकी वजह क्या है? तो हजरत अबू बकर बिन मुजाहिद ने फरमाया, दोस्तों खुदा की कसम मैंने इस शिबली के साथ ऐसा ही किया है जैसे मैंने आज रात ख्वाब में नबी करीम अलैहिस्सलाम को इसके साथ करते देखा है। तो हजरत अबू बकर बिन मुजाहिद ने फरमाया कि ये रात जो गुजरी है, इस रात मैंने ख्वाब देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था, बड़े बड़े सहाबा, बड़े बड़े ताबईन बुजुर्ग हाजिर, और मैं भी हाजिर था उस मजलिस में। तो यही शिबली आया और हुजूर इसके वास्ते उठ कर खड़े हो। जब हुजूर खड़े हुए तो सारी मजलिस खड़ी हुई। हुजूर ने आगे बढ़कर इसको अपने सीने से लगाया और इसके माथे को चूमा। आगे सुनो, हजरत अबू बकर बिन मुजाहिद कहते हैं कि मैंने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, हम बगदाद वाले तो इसको दीवाना समझते, पागल समझते, और आपने इस पर इतनी मेहरबानी फरमाई है, उसकी वजह क्या है? तो हुजूर ने इरशाद फरमाया कि ऐ अबू बकर बिन मुजाहिद, वजह यह है कि ये शिबली जब नमाज पढ़ता है तो नमाज के बाद पढ़ता है, औजु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अन्फुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ ثُمَّ يَقُولُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْكَ يَا مُحَمَّدُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْكَ يَا مُحَمَّدُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْكَ يَا مُحَمَّدُ
इन आयतों के पढ़ने के बाद तीन मर्तबा कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि या मोहम्मद, क्योंकि हर नमाज के बाद ये आयतें पढ़ते हैं जिन आयतों में हमारी तारीफ है, हमारी शान है, और फिर हम पर तीन मर्तबा ये दुरूद पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि का या मोहम्मद। इस वजह से हमने इस पर इतनी शफकत और मेहरबानी फरमाई है। इसको किसने लिखा है? अल्लामा इब्ने कय्यम जौदी ने, जो इब्ने तैमिया के शागिर्द हैं और इन मुखालिफीन के सबसे बड़े इमाम। उन्होंने अपनी किताब जिलाउल अफहाम के अंदर इसको नकल किया है। अब मैंने एक बात आपको बतानी है और उसके बाद कसीदा शुरू करना है। आप अल्लाह के घर में बैठे हैं, ये लोग तबलीग करते फिरते हैं, प्रोपगंडा करते फिरते हैं कि हुजूर को या कह के पुकारना, हुजूर से मदद मांगना शिर्क है। इन्होंने अपनी किताबों में भी लिखा कि या उसको कहना चाहिए जो हाजिर नाजिर हो, हुजूर हाजिर नाजिर नहीं है। तो तुम जो कहते हो या मोहम्मद या रसूल अल्लाह, तो ये तुम शिर्क करते हो। एक शिर्क तो या कहना, दूसरा तुम हुजूर से मदद मांगते हो और अल्लाह के सिवा किसी और से मदद मांगना ये शिर्क है, तो तुम शिर्क करते हो। हम ये कहते हैं कि अगर ये बात इनकी सही है कि हुजूर को या कह के पुकारना और हुजूर से मदद मांगना शिर्क है, तो फिर जो भी पुकारेगा, जो भी मदद मांगेगा वो मुशरिक होगा। तो मुशरिक तो पलीद होते हैं, मुशरिक तो सबसे बदतर होते हैं, मुशरिक की तो कतन बख्शिश है ही नहीं। तो फिर इमाम शरफुद्दीन बोसीरी ने मुसीबत के वक्त, बीमारी की हालत में, जबकि डॉक्टरों हकीमों ने जवाब दे दिया, मिस्र में चारपाई पर पड़े पड़े हुजूर को पुकारा या नहीं पुकारा, मदद मांगी या नहीं, और ये कहा कि आपके सिवा कोई नहीं है जो इस वक्त मेरी मदद करे और जिसकी मैं पनाह लूं, तो अगर ये पुकारना और मदद मांगना शिर्क होता तो वो तो मुशरिक हो जाते, और फिर मुशरिक पर हुजूर ऐसी इनायत फरमा सकती कि हुजूर ने उनको अपनी मजलस में हाजिरी का शरफ बख्शा, खुद कसीदा सुना और सुनकर बड़े खुश हुए, चद्दर अता फरमाई, हाथ फेर के तंदुरुस्त कर दिया। और हजरत शिबली बगदाद शरीफ में रहती हैं, वहां से हर नमाज के बाद कहती हैं सल्लल्लाहु अलैहि का या मोहम्मद। तो ऐसा कहने वाला तो इनके नजदीक मुशरिक है और हुजूर उसको सीने से लगा रहे, माथा चूम रहे। तो क्या मुशरिकों पर ऐसी इनायात हुजूर फरमाती है? मुशरिक से तो नफरत करने का हुक्म। मालूम हुआ कि ये चीजें शिर्क नहीं, ये सलफ सालहीन से चली आ रही हैं। जो इनको शिर्क कहते हैं उनको पता ही नहीं कि शिर्क है क्या चीज, शिर्क की तारीफ ही नहीं जानते। जाहिलों का टोला फिर रहा है, इसको पकड़ लिया उसको पकड़ लिया, तबलीग करने निकल पड़े। ना जानते हैं शिर्क किसको कहते हैं, ना जानते हैं बिदत किसको कहते हैं, बस दो नफल सुने हुए हैं, रखे हुए हैं और जनाबे वाला वो कहते फिरती। तो मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, अब मैं आपके सामने कसीदा बुर्दा शरीफ के चंद अशआर पेश करता हूं। इस कसीदे के अंदर बहुत से अशआर हैं, बहुत बड़ा कसीदा। नबी करीम अलैहिस्सलाम की विलादत शरीफा के मुतल्लक पहले चंद अशआर पेश करता हूं, पढ़िए। मौला या सल्ले व सल्लिम दाएमन आबादन आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्ले मी अबाना मौले तो हूँ अंती बे अंसोरे ही या पीबा मुबतदा इन्मिन होबा मुख्तता मी मौला या सल ले वसल्लिम दाएमन आबादन आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्ले मी वाबाता ऐवानो किसरा वहवा मुन्सा देउन
قاسم لے اصحاب کسرا غیر ملتمی ملتائمی مولا یا صلی وسلم دائمًا آبادًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم وسا آساوات غاغت بحیرتها وردہ بارے دوہا بل گئے دہین زمی مولایا صلی وسلم دائمًا آبادًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم وَالنَّارُ خَامِدَةَ الْأَنْفَاسِ مِنْ آسَافٍ عَلَيْهِ وَالنَّهْرُ سَاهِ الْعَيْنُ مِنْ سَدَامِ مَوْلَايَا صَلِّ وَسَلِّمْ دَائِمًا آبَادًا عَلَى حَبِيبِكَ خَيْرِ الْخَلْقِ كُلِّهِمِ اشعار میں حضور کی ولادت شریف کے وقت جو معجزات کمالات اور عجائبات کا ظہور ہوا تھا ان کا اشارہ امام صاحب ان اشعار میں فرماتے ہیں. کہتے ہیں کہ جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت ہوئی تو حضور کی ولادت کے وقت بڑے بڑے عظیم معجزات اور بڑے بڑے عجیب و غریب واقعات ظہور میں آئے. وہ کیا واقعات ہیں؟ چنانچہ یہ دیوبند کے شیخ العدب لکھتے ہیں, اسی میں سے دو چار میں آپ کو سنا دیتا ہوں. اگر آپ تفصیل سے دیکھنا چاہیں تو میری کتاب ہے الذکر الحسین فی سیرت النبی الامین, اس میں میں نے تفصیل سے بیان کیا. لیکن میاں جس کو مخالف بھی مانے وہ تو کمال کی بات ہے. تو شعر لکھے ہیں انہوں نے اسی شعر کے نیچے, بڑے پیارے شعر, کسی بہت بزرگ کے شعر ہیں انہوں نے لکھے. از فروغ تست روشن دین و دنیا ہر دو جا بر تو بادا از خدا صلوات یا بدر الدجا. کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, آپ کی وجہ سے دین اور دنیا دونوں روشن ہیں. دین اور دنیا دونوں جہان آپ کے رخ روشن کی روشنی سے روشن ہو گئے. اے بدر الدجا, اے چودھویں کے چاند, اے تاریکیوں میں روشنی پھیلانے والے, تجھ پر اللہ کا درود اور سلام. دیکھیے یہ دیوبند کے مولوی صاحب کیا کہتے ہیں, یا بدر الدجا, یا بدر الدجا, یہ بھی حضور کو یا کہہ رہے ہیں. اور یہ کہتے ہیں یا کہنا شرک ہے, تو ان کے فتووں سے تو ان کے بھی مولوی نے فرماتے ہیں اس کائنات میں کسی ماں نے آپ جیسا نہیں جنم, آپ جیسا کوئی پیدا ہی نہیں ہوا. اس کائنات میں آپ جیسی کوئی ہستی پیدا نہیں ہوئی, اور دنیا کی آنکھ نے آپ جیسا حسین و جمیل ہرگز دیکھا ہی نہیں. آگے جو شعر ہے یہ میں نے آپ کو بتانا تھا. لکھتے ہیں کہ ملک کر دی بپیش آدم خاکی سجود نور تو در و نبود گروبیت ہے خدا. یا رسول اللہ, اگر آپ کا نور آدم علیہ السلام کی پیشانی میں جلوہ گر نہ ہوتا تو فرشتے کبھی ان کو سجدہ نہ کرتے. فرشتوں نے جو سجدہ کیا ہے آدم علیہ السلام کو تو اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ کا نور پاک ان کی پیشانی میں جلوہ گر. تو حضور کی ولادت کے وقت کیا ہوا ذرا غور سے سنو. حضور کی والدہ ماجدہ حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے حضور کی ولادت کے وقت
एक ऐसा नूर चमका कि जमीन से लेकर आसमान तक सारी फिजा रोशन, सब रोशन हो गया। और फरमाती है, मैंने अपने घर में बैठे बैठे मुल्के शाम के महल्लात को अपनी आंखों से देखा। और सुनो, ये देवबंद के शेखुल अदब एक बात लिख रहे हैं, जरा गौर से सुनो। लिखते हैं, हजरत आमिना फरमाती हैं, मेरे घर के एक कोने से आवाज आई कि ऐ आमिना, आपको 3 रोज तक जाहिर मत कर, इसलिए कि मलाइका आसमानों से सलाम पढ़ने के लिए हाजिर हो रहे हैं। 3 दिन तक फरिश्तों ने आना है सलाम भेजने के बाद, तो 3 दिन तक इनको जाहिर न करा हम लोगों पर, क्योंकि 3 रोज तक आसमानों से फरिश्ते आएंगे और क्या करेंगे, इन पर सलाम भेजेंगे। हुजूर की विलादत के वक्त फरिश्तों ने सलाम भेजा, हम हुजूर के जिक्र के वक्त इस वास्ते सलाम भेजते हैं कि ये फरिश्तों की सुन्नत है, फरिश्तों की सुन्नत। और सुनिए, इसी किताब में लिखते हैं, हजरत सफिया बिनते अब्दुल मुत्तलिब, नबी करीम की फूफी, हजरत अब्दुल्ला की बहन, हजरत अब्दुल मुत्तलिब की बेटी, फरमाती हैं कि मैं बवक्ते विलादत हजरत की दाया थी, सो मैंने देखा कि आपका नूर चराग की रोशनी पर गालिब आ गया। जब आपकी पैदाइश हुई तो आपको रोशनी चराग की रोशनी पर गालिब आ गई, और मैंने उस रात 6 अजीब चीजें देखी, 6 चीजें देखी। अव्वल ये कि जब आप शिकमे मादर से जुदा हुए तो आपने अव्वल खुदा ताला शानहु को सजदा किया, पैदा होते ही आपने अल्लाह को, एक दूसरे ये कि आपने अपना सर उठाया और ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह फरमाया, तीसरे ये कि तमाम घर आपके नूर से रोशन हो गया, चौथे ये कि मैंने हसबे दस्तूर इरादा आपके गुस्ल का किया तो गैब से आवाज आई कि ऐ सफिया, तू गुस्ल की तकलीफ गवारा न कर, क्योंकि हमने उनको शिकमे मादर से गुसल दादा पाक को साफ पैदा किया। और पांचवी बात ये कि आप मफ्तून यानी नाफ बुरीदा पैदा हुए, नाफ आपकी कटी हुई नाफ नहीं। छठे ये, और आपका खतना भी किया हुआ, नाफ बुरीदा खतना किए हुए पैदा हुए। और छठे ये कि जब मैंने चाहा कि आपको कुर्ता पहनाऊं तो मैंने आपकी पुश्त मुबारक पर मुहरे नबुव्वत देखी जिस पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ था। अब ये जूर की फूफी फरमाती हैं कि मैंने ये 6 चीजें पैदाइश के वक्त देखी। और लिखने वाले देवबंद के बड़े मौलवी, अब माफ सुनो, पहली बात तो ये कि हुजूर ने पैदा होते ही अल्लाह को सजदा किया, और ये कहते फिरते 40 साल तक हुजूर को पता ही नहीं था कि मैं नबी हूं या नहीं, 40 साल तक हुजूर जानते ही नहीं थे कि ईमान किसको कहते हैं, किताब किसको कहते हैं, जब वही आई तब आपको पता चला। दूसरी बात आपने सुनी कि हुजूर ने जब सजदे से सर उठाया तो कहा ला इलाहा इल्लल्लाह इन्नी रसूलुल्लाह, कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मैं उसका रसूल। तो मालूम हुआ कि हुजूर अलैहिस्सलाम पैदाइश के वक्त भी सब कुछ जानते थे, ये इन्हीं के मौलवी ने लिखा, समझे आप। और दूसरा जो शेर है मैंने पढ़ा है, वबाका ऐवानु किसरा, ईरान का जो बादशाह था नौशेरवान, उसका लकब था किसरा, उसका जो महल था वो दुनिया की अजीम तरीन इमारतों में से एक इमारत थी। वाकई चुनाचे मैंने उसका महल देखा है, मैं जब इराक गया
तो मैंने कहा कि भाई वो किसरा का महल जो था वो कहां था, तो हम लोग देखने के लिए गए। तो अब वो महल तो नहीं है मगर उसके खंडरात मौजूद है। चुनाचे मैंने एक मेहराब नुमा डाट देखी जो तकरीबन 200 फुट ऊंची होगी और दीवारें जो है ना, दीवारें उसकी, उस दीवारों की चौड़ाई नीचे से 30 फुट थी, 30 फुट चौड़ाई दीवार की। तो बोलिए जिस दीवार की चौड़ाई 30 फुट तो कितना बड़ा उसके ऊपर मान लो। और बड़ी बड़ी ऊंची दीवारें अभी तक भी खड़ी हुई हैं जिनके ये विंडो और खिड़कियों के निशान नजर आते हैं। गोया उन खंडरात को देखकर ये मालूम होता है कि वाकई ये महल किसी जमाने में बहुत बड़ा और बेनजीर महल होगा। तो जिस वक्त सरकार की विलादत हुई उस महल के 14 मीनारे गिर गए खुद ब खुद। एक उसी ईरान में आतशकदा था जिसको पारसी लोग, ईरान के जो लोग आग की पूजा और परस्तश करते थे, उस आतशकदे में आग जलती रहती थी और उस आग की वो पूजा करते। 1000 साल से वो आग रोशन, एक लम्हा भी नहीं बुझी। वो बुझने देते ही नहीं थे क्योंकि वो तो आग को खुदा मानते थे। अगर 2-4 मिनट के लिए वो बुझ जाती तो 2-4 मिनट के लिए वो खुदा ही उनका खत्म हो जाता। तो इसलिए 24 घंटे वो उसको रोशन रखते थे और उसकी पूजा करते थे। कब से रोशन थी? 1000 साल से। हुजूर की विलादत के वक्त वो एकदम बुझ गई और फिर वो जलाते थे तो वो जलती नहीं। किसरा बादशाह ने देखा कि सुबह के वक्त उसका तख्त जो था वो ऊंधा था, उल्टा हुआ पड़ा। उसने काहिनों को, नजूमियों को, ख्वाब की ताबीर देने वालों को जमा करके पूछा कि भाई ये क्या हुआ, मेरे महल के 14 मीनारे गिर गए, आतशकदा बुझ गया, मेरा तख्त ऊंधा पाया गया, और एक बोहेरा था जिसको कहते थे बोहेरा सावा, ये एक झील थी पानी की बहुत बड़ी, दरिया समझो, 65 मील लंबा और 65 मील चौड़ा, और वो पानी से भरा हुआ था। हुजूर की विलादत के वक्त वो एकदम खुश्क हो गया, पानी का उसमें एक कतरा ना था। तो जब उसको इतलाएं मिली तो उसने नजूमियों काहिनों को इकट्ठा किया और कहा भाई ये बात क्या है। उन नजूमियों ने कहा बादशाह हमने भी आज रात एक ख्वाब देखा है। तो क्या? कि अरबी लोग, अरब के बेमुहार शुतर हमारे मुल्क में दाखिल हुए हैं और हमारे घोड़ों को आगे आगे भगाते हुए लिए जा रहे हैं। और बादशाह ने कहा बेड़ा गर्क हो जाए, पहले ही क्या परेशानी कम थी, तुमने एक और इजाफा कर दिया। मैं ये पूछता हूं कि ऐसा क्यों हुआ है। चुनाचे सबसे बड़ा काहिन जो था उससे ताबीर पूछी गई तो उसने कहा कि नबी की आखिरुज़्ज़मान साहिब कुरान हजरत अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ है। तो उसने कहा कि ये जो झील बुहैरा खुश्क हो गया इसकी क्या वजह। तो उसने कहा इसके इर्द गिर्द मंदिर हैं, बुत हैं जिनकी पूजा होती है और बुतों के पुजारी इस पानी को मुबारक समझते हैं, तो ये इशारा है इस तरफ कि अब इन बुतों की पूजा नहीं होगी और ये शिर्क और कुफर की बातें खत्म हो जाएं। आतशकदा बुझ गया है, अब आग की पूजा नहीं होगी, अल्लाह की पूजा होगी। उसने कहा जो मेरा तख्त ऊंधा हो गया इसका क्या मतलब, और ये मेरे महल के 14 मीनारे गिर गए इसका क्या मतलब। तो उसने बताया कि तेरे बाद 14 बादशाह तख्त नशीं होंगे और उसके बाद ये तेरी सारी सल्तनत उस नबी के गुलामों के पास चली जाएगी। किसरा कहने लगा चलो खैर है, 14 बादशाह तख्त नशीन होंगे, 40-40, 50-50 साल भी एक ने लिए तब भी 600-700 साल तक तो हमारी हुकूमत रहेगी। नतीजा ये निकला कि हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अहद खिलाफत तक उनके 14 बादशाह पूरे हो गए।
आपस में ऐसी अदावत पड़ी, जो तख्त पर बैठता था दूसरा फरीक उसको कत्ल कर देता, फिर कत्ल करने वाला बैठता तो वो दूसरे मौका पाकर उसको कत्ल कर देते। हजरत उस्मान गनी के ऐसे खिलाफत में ये सारी सल्तनत जो थी ये मुसलमानों के कब्जे में आ गई। तो इन अशार में इमाम साहब ने हुजूर अलैहिस्सलाम की विलादत शरीफ के मुतल्लक जिन मोजिजात का और अजाइब व गराइब का जहूर हुआ था उनकी तरफ इशारा किया। आगे हुजूर अलैहिस्सलाम की तारीफ में चंद अशआर से फरमाते हैं, मुहम्मदुन सैयदुल कौनैन व सकालैन वल फरीकैन मिन उर्बिन व मिन आजामी मौलाया सल्ले व सल्ले दाइमन आबादन अला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्ले भी। मुहम्मदुन सैयदुल कौनैन, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जहानों के सरदार, दुनिया के भी आखिरत के, बस सकलैन जिन्नों के भी और इंसानों के, वल फरीकैन मिन उर्बिन व मिन आजमी अरबो आजम के भी सरदार है, यानी सारी मखलूकात के सरदार हैं, सबसे अफजल। आगे क्या फरमाते, फरमाते हो वल हबीबुल्लाजी तुर्जा शफातुहु ले कुल्ले हौलिन मिनल अहवाले मुक्ताहे मी मौलाया सल्ले व सल्लिम दाइमन आबादन अला हबीबिका खैरिल खल्के कुल्ले मी। हो वल हबीबुल्लाजी तुर्जा शफात, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अल्लाह के हबीब हैं जिनकी शफात की, सफारश की उम्मीद की जाती है। कब? लेकुल्ले हौले मिन अलहवाले मुक्ताहेमी, हर मुसीबत के वक्त, हर दुख तकलीफ के वक्त, चाहे वो दुख तकलीफ दुनिया की हो या आखिरत की हो। इमाम साहब फरमाते हैं नबी करीम अल्लाह के वो महबूब हैं कि जब भी कोई मुसीबत आए, जब भी कोई तकलीफ आए तो हुजूर से इल्तिजा की जाती है, मत फरमाओ और हमारी ये तकलीफ मुसीबत अल्लाह से दूर करवाओ। तो अगर ये अकीदे शिर्क हो तो मुशरिकों पर ऐसी इनायतें होती हरगिज नहीं। आगे देखो, देखो लिखते हैं, فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرام مولايا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم। इसका तर्जुमा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसने सूरत में, उसने सीरत में और जमी सिफाते जाहिरिया और बातनिया में सारे नबियों से अफजल आला, कोई नबी किसी सिफत में आपका बराबर नहीं। नहीं, आगे देखो क्या फरमाते, फरमाते हैं वकुल्लोहुम मिन रसूलिल्लाह मुल वकुल्लोहुम मिन रसूलिल्लाह मुल तमें सुन गर्फम में नल बहरे और अशफम में न देया मी मौलाया सल ले वसल्लिम दाएमन आबादन आला हबी देखा खैर खल्के कुल्ले भी। गौर से सुनो इस शेर को, जो लोग हमें ये कहते हैं ना कि हद से बढ़ा देते हैं वो तवज्जो से सुनो। वकुल्लुहुम मिन रसूलिल्लाह मुल्तमिसुन, इमाम शरफुद्दीन साहिब कसीदा बुर्दा कह रहे हैं सारे रसूल हुजूर के दरबार के सवाली हैं,
ملتمسون التماس کرنے والے سوال کرنے والے تمام رسول حضور کی بارگاہ کے سوالی ہیں سوال کر رہے ہیں اور سوال کیا کر رہے ہیں غرف من البحر اور اشف من الدیامی یا رسول اللہ آپ رحمت کے دریا ہیں اس دریا میں سے ہمیں ایک چلو ہی عطا کر دیا چلو جانتے ہیں آپ تو رحمت کے دریا ہیں تو اس میں سے ہمیں ایک چلو ہی عطا کر دیجئے اور آپ رحمت کی بارش ہیں اس بارش کے ہمیں چند قطرے ہی عطا کر دیجئے یہ کون کہہ رہے ہیں نبی اور رسول میں اور آپ کیا چیز ہیں کس شمار و قطار میں ہیں رسول سارے رسول اللہ کی بارگاہ میں یہ التجا اور فریاد کرتے شاید کوئی کہے کہ میں نے اپنی طرف سے ترجمہ کر دیا ہے یہ دیوبند کے بڑے مولوی کا ترجمہ کیا ہوا سنو لکھتے ہیں ترجمہ اور تمام انبیاء علیہم السلام حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے طالب ایک کفے دست یعنی چلو کے ہیں آپ کے دریائے معرفت سے یا بقدر ایک دفعہ کے چوسنے یعنی قطرہ کے آپ کے علم کے بارہ ہائے بسیار بار ہمیشہ برسنے والی سے سارے نبی کیا کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کی یہ جو ہمیشہ رحمت کی بارش برستی رہتی ہے نا اس ہمیشہ برسنے والی رحمت کی بارش سے ہمیں ایک قطرہ ہی عطا کر دی اور اپنی رحمت اور اپنے معرفت کا دریا جو آپ کو ملا ہے اس میں سے ہمیں ایک چلو بھر کے ہی دے دیجئے یہ کون کہہ رہے ہیں انبیاء تمام انبیاء جس کی بارگاہ میں یہ سوال کر رہے ہوں اس بارگاہ والے آقا کی شان کا اندازہ کر ہم نے کیا بیان کرنا ہے ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے جن کو حضور کی شان کا کچھ پتا چلا ہے ان سے پوچھو نہیں نہیں آگے سنو کیا کہتے ہیں کہتے ہیں وا واقع فون لا دہ اندا دہم من نقطہ تل علم او من شکل الحکامی مولا یا صلی و سلم دائمًا آبادًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم ترجمہ انہی کا ہی سنو اور تمام انبیاء علیہم السلام آپ کے حضور اپنے حد اور مرتبہ کے موافق کھڑے ہیں نبی کریم کی بارگاہ میں سارے نبی اپنے اپنے درجے اپنے اپنے مرتبے اور اپنی اپنی حد کے مطابق کھڑے ہوئے اور ان کی حد آپ کی کتاب علم سے مثل نقطہ کے ہے ادھر سنو کیا کہہ رہے ہیں کیا کہہ رہے ہیں ان کی حد سارے نبیوں کے درجے مرتبے کی حد جو ہے وہ نبی کریم کے سامنے کیسی ہے جیسے پوری کتاب کے سامنے ایک نقطہ نبی کریم درجے اور مرتبے معرفت کی کتاب ہیں اور یہ سارے نبی ان کے سامنے اس طرح ہیں جیسے ساری کتاب کے سامنے ایک نقطہ نہیں آگے سے یہ ایک قصیدہ بردہ شریف ہے لکھتے ہیں سبحان اللہ منزاہن عن شریکن فی محاسن ہی فجوہر الحسن فی غیر و منقاسمی مولا یا صلی و سلم دائمًا آبادًا علی حبیبک خیر الخلق کلہم اس شعر کا مطلب سن منزاہن ان شریکن فی مہا سے نہیں ترجمہ دیوبند کے مولوی کا سن ترجمہ جناب رسالت معاذ معاذ اس عیب سے پاک ہیں
कि उनकी खूबियों में और कोई बिज़ात उनका शरीक हो, बल्कि तमाम खूबियों के आप मुस्तकिल मालिक हैं। औरों में जो खूबियां हैं आपकी खूबियों का जिल है, क्योंकि वो आप ही से मुस्तफाद हैं। समझो क्या आप कह रहे हैं? कह रहे हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने जो दर्जे मर्तबे खूबियां अता फरमाई हैं, उन दर्जों में मर्तबों में खूबियों में कोई नबी करीम का शरीक नहीं। इस ऐब से आप पाक हैं कि कोई आपका शरीक हो। मालूम हुआ जिस तरह अल्लाह अल्लाह होकर ला शरीक है, खुदा होकर ला शरीक है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद होकर ला शरीक है। ना अल्लाह का कोई शरीक है, ना नबी करीम का कोई शरीक है। अल्लाह उलूहियत में ला शरीक, नबी करीम अपनी शान में ला शरीक। तो अगर कोई किसी को अल्लाह का शरीक ठहराए तो वो भी मुशरिक, और अगर कोई किसी को नबी करीम का शरीक ठहराए तो वो भी मुशरिक। तो जो कहते हैं ना हुजूर हमारे ही जैसे थे, ये सब मुशरिक हैं। बोलो सारे सारे मुशरिक हैं। इनका शिर्क है शिर्क फिर रिसालत, एक है शिर्क फिर उलूहियत, शिर्क फिर तौहीद, शिर्क फिर इल्म, शिर्क फिर रुबूबियत, ये है शिर्क फिर रिसालत। जिस तरह अल्लाह के बराबर किसी को समझना ये शिर्क है, इसी तरह रसूल अल्लाह के बराबर किसी को समझना ये भी शिर्क है। और सुनो, इमाम फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम खूबियों में मुस्तकिल मालिक है, और दूसरे नबियों वलियों में जितनी भी खूबियां कमालात हैं वो उनकी जाती नहीं बल्कि हुजूर की खूबियों का अक्स है, जिल है। जैसे देखो मैं बताऊं, ये मेरा हाथ है, ये असल हाथ है, और इसके सामने शीशा आ जाए तो शीशे में भी हाथ नजर आएगा ना, तो शीशे में जो हाथ नजर आएगा वो इस हाथ का अक्स है, जिल है, असल हाथ ये। तो वो फरमाते हैं नबी करीम अलैहिस्सलाम के अंदर जो कमालात हैं वो असल है, और दूसरों के अंदर जो कमालात हैं सारे नबियों वलियों के अंदर वो हुजूर के कमालात का अक्स है, जिल है, यानी हुजूर की बारगाह से उनको कमालात मिले। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इसी वास्ते फरमाते हैं ला रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, ला रब्बिल अर्श जिसको जो मिला उनसे मिला, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की, बढ़ती है कौनैन में नेमत रसूलुल्लाह की। और सुनिए शेर लिखा है कमाल का, बस ये याद रख लो, जैसे दिल पर नक्श कर लो इसकी। साहिब कसीदा बुर्दा शरीफ फरमाते हैं, दा मद्दात हुन सारा फी नबी ये हिम वह कुम बेमा शेता मदहम फी है वाहता में वाहता के मी मौला या सल ले वसलिम दाए मन आबादन आला हबी देखा खैर खल के कुल्ले मी। और आगे दूसरे शेर को फिर पढ़ता हूं, पहले इसका मतलब सुन। कहते हैं कि उस दावे को जो निसारा ने हजरत ईसा अलैहि सलाम के बारे में किया वो छोड़ दें। बोलो ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहि सलाम के बारे में क्या कहा? कि वो खुदा के बेटे। कहते हैं हुजूर को ऐसा न कहो, एक तो खुदा का बेटा न कहो। ईसाई ईसा अलैहि सलाम को खुदा भी कहते, तो कहते हैं खुदा भी न कहो।
और जैसे कि उनका ये अकीदा है कि बाप बेटा रूहुल कुदस मिलकर एक है, ये भी यानी तीन चीजें ना कहो, खुदा ना कहो, खुदा का बेटा ना कहो, और ये ना कहो कि खुदा ताला ने उनमें हुलूल किया है, यानी खुदा उनमें घुसा हुआ है। खुदा, खुदा का बेटा और खुदा ने उनके अंदर हुलूल किया है, ये तीन बातें ना कहो। और उसके बाद वाहकुम बिमा शेता मदहन फी है वाहता में की वाहता के मी। अब तर्जमा उन्हीं का सुनो, लिखते हैं ये तीन बातें छोड़ दो और उसके बाद आपकी मदा शरीफ में जिस वस्फे कमाल का तुम्हारा दिल चाहे वो वस्फे कमाल हुजूर की तरफ मंसूब करो, क्योंकि हुजूर अलैहिस्सलाम इन तीन चीजों के सिवा बाकी हर शान के मालिक नहीं। आगे तो और सुनो, फरमाते हैं वन सुबह ला जाते ही मन मम्मा शेता मिन शाराफिन, वन सुब इलाजाते ही मम्मा शेता मिन शाराफिन, वन सुब एला कदरे ही मा शेता मिन एदामी मौलाया सल ले वसल्लिम दाए मन आबादन आला हबी बेका खैर खलके कुल्ले हेमी। तर्जमा इन्हीं के मौलवी का सुना दो, लिखते हैं जब तूने जान लिया कि बाइसे खलके आलम आपकी मुकद्दस जात है और जो कमालात अंबिया अलैहिस्सलाम को हासिल हुए हैं आप ही की जात के आफताबे फयूज का परतब और आप ही के दरियाए कर्मो जूद का कतरा है। सुन रहे हो, मतलब समझ रहे हो कि दूसरे, फिर सुनो लफ्ज, और जो कमालात अंबिया अलैहिस्सलाम को हासिल हुए आप ही की जात के आफताबे फयूज का परतब है, यानी नबी करीम को सूरज समझो, आफताब समझो, और उस आफताब की रोशनी सारे नबियों का, सारे नबियों के कमालात, और आप ही के दरियाए कर्मो जूद का कतरा है। नबी करीम के कर्म और नबी करीम की सखावत का जो दरिया है उस दरिया का एक कतरा है सारे नबियों के कमालात। नहीं, आगे सुनिए तीसरा से खत्म कर दी बात। फरमाते हैं ऐ इमाम शरफुद्दीन बसीरी तुझ पर रसूलुल्लाह ने करम किया, तेरा कसीदा सुनकर हुजूर झूमे, हुजूर ने तेरे जिस्म पर हाथ फेरा तुझे तंदुरुस्त किया चद्दर अता फरमाई, हम भी गुनाहगार फैद हासिल करने के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह तेरी कब्र को नूर से भर दे, अल्लाह तेरे दराजात को और बुलंद कर दे, तूने हुजूर की शान बयान। देखो आगे क्या फरमाते हैं, फरमाते हैं सुनो शेर, फरमाते हैं फइन्ना फदला रसूलिल्लाह लैसा लहू हद्दुन, फइन्ना फदला रसूलिल्लाह लैसा लहू हद्दुन फयोरेबा अनहा फयोरेबा अनहो नाते कुम बेफामी मौलाया सल्ले वसल्लिम दाएमन आबादन आला हबीबे का खैरिल खल्के कुल्ले। उन्हीं का ही तर्जमा सुनो, फइन्ना बस बेशक फदला रसूलिल्लाह लैसा लहू हद्द, इसका जवाब नहीं। ये लोग कहते हैं रसूलुल्लाह की फजीलत और शान की कोई हद नहीं, लैसा लहू हद्दुन, हुजूर की फजीलत और शान की कोई हद
नहीं है। बस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब शान की कोई हद ही नहीं है तो सिवाय उलूहियत की, सिवाय उलूहियत यानी सिवाय खुदा कहने के नबी करीम की शान में जो चाहो कहो, जो चाहो सिर्फ खुदा न कहो, खुदा का बेटा न कहो, खुदा का शरीक न कहो, इसके सिवा जितनी भी हुजूर की शान चाहो बयान करो, जितनी चाहो मदा करो, क्योंकि रसूलुल्लाह की शान की कोई हद है ही नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मालूम हुआ हमारा जो मसलक और हमारा अकीदा तरीका है वो वही है जो सलफ सवाले जो पीछे से चला रहा। ये जो कहते हैं ना, अब इन्होंने क्या लिखा है, कसम खुदा की इनकी किताब मेरे पास मौजूद है, उसके अंदर लिखा हुआ है जैसे कोई गांव का चौधरी होता है ना, गांव का चौधरी गांव में होता है ना एक बड़ा आदमी सरदार, जैसे एक गांव का सरदार और चौधरी होता है इसी तरह नबी अपनी उम्मत का नबी होता है। यानी जैसे किसी देहात और गांव में जो चौधरी और गांव का बड़ा आदमी होता है ऐसा ही नबी अपनी उम्मत में दर्जा रखता है। एक बात नहीं नहीं लिखा है, नबी करीम की ताजीम इतनी करनी चाहिए जितनी बड़े भाई की करते नहीं। और सुनिए कहते हैं नबी करीम की तारीफ एक बशर की सी करनी चाहिए, एक बशर की सी जैसे एक बशर की करते हैं, बल्कि उसमें भी इख्तिसार ही करना चाहिए, उसमें भी कमी करनी चाहिए कमी। ये किताब तकवीयतुल ईमान बांटते फिरते हैं घर घर, उसमें देख लो लिखा है हर मखलूक बड़ा हो या छोटा वो अल्लाह की शान के आगे चमार से भी जलील है। माशा हर मखलूक, बोलो हुजूर मखलूक है या नहीं, और मखलूक हर मखलूक में हुजूर भी आए या नहीं, और बड़ा हो या छोटा वो अल्लाह की शान के आगे चमार से भी, चमार जानते हो जो जूतियां गांठते कि वो इतने जलील नहीं जितने वो जलील। और सुनिए लिखा है अल्लाह की बड़ी शान है, इसका कौन मुनकर है, हम भी मानते हैं अल्लाह की बड़ी शान, लेकिन आगे क्या लिखा है, अल्लाह की बड़ी शान है उसके रूबरू सब अंबिया औलिया एक जर्रा नाचीज से भी कमतर है। यानी अल्लाह के सामने सारे नबी वली एक जर्रा नाचीज से भी कमतर हैं, यानी जर्रा नाचीज इतना कमतर नहीं जितना वो कमतर। ये गुस्ताखियां बेअदबी और ये अल्लाह वाले सुनो क्या कह रहे हैं, कहते उनको खुदा ना कहो, खुदा का बेटा ना कहो, खुदा का शरीक ना कहो, इसके सिवा जितनी चाहो नबी करीम की तारीफ करो, सरकार की फजीलत बयान करो, इसलिए कि सरकार की फजीलत और शान की कोई हद है ही नहीं। लैसा लहू हद तो बस बाद अज खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर। जिन लोगों ने हुजूर की शान बयान की है ना उन्हीं को दर्जे मिले। मौलाना जामी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुना है, जानते हो कितने बड़े आशिक थे, लो सुनना जरा गौर से। देवबंद के सदर मुतर्रिस मौलवी अनवर शाह साहब कश्मीरी लिखते हैं कि ये इतने बड़े वली अल्लाह साहिब करामत थे कि इन्होंने मुर्दे जिंदा किए। मौलाना जामी रहमतुल्लाह अलैह ने मुर्दा जिंदा किया, मुर्दा मुर्दा जिंदा किया, किस तरह किया ये भी सुनाई दूंगा। एक रईस आदमी था जो मौलाना जामी का मुखालिफ था, आपकी बुजुर्गी को नहीं मानता, तो उसने अपने चंद हम ख्यालों के साथ मंसूबा बनाया कि इसकी बुजुर्गी का भांडा फोड़े और इसके कशफो करामत का भांडा फोड़े और इसकी अजमत और इसकी इज्जत को घटाएं। तो क्या किया, आपकी दावत करी कि हजरत हमारी ये आरजू है ख्वाहिश है कि आप हमारे यहां खाना खाएं, बड़ी आजजी से बड़ी अकीदतमंदी से दरख्वास्त की और खाने की दावत कर दी।
और जो मुर्गी पकाई वो मुर्दा थी, मरी हुई मुर्दा मुर्गी लाकर उसको पका दी, और मरी हुई मुर्गी तो हराम, इन्नमा हर्रमा अलैकुमुल मैता था मुर्दार हराम, वो पका दी। और दिल में क्या था कि जब ये खा जाएंगे तो हम इनसे कहेंगे कि आप तो कहते हैं मुझे कशफ होता है, आप तो कहते हैं मैं दिल की बातें जान लेता हूं, आपको तो ये भी पता नहीं चला कि ये हरार है या हराम, ये मुर्गी हमने जिबा की है या मुर्दा पकाई है। तो बाद में फिर इसके खिलाफ प्रोपगंडा करेंगे और इसको जलील करेंगे, ये था मंसूबा। मुर्दा मुर्गी पकाई और हजरत साहब को बुला लिया और आपके आगे ला कर रख दी। ये कौन लिखता है? देवबंद का सदर मुदर्रिस मौलवी अनवर शाह कश्मीर। ये मेरी मुखालिफत करते हैं, इनको तो चाहिए मुझे हदिया दे, क्योंकि मैं इनके मौलवियों की तबलीग करता हूं। ये जो मुझे बुरा भला कहते हैं, मेरी मुखालिफत करते हैं, इनको तो चाहिए कि मुझे हदिया दें कि भाई तू हमारे मौलवियों की किताबों की तबलीग करता है, और ये मेरी मुखालफत करते हैं, कितनी बुरी बात। मैं कराची में भी कहता हूं, पाकिस्तान में भी कहा करता हूं कि तुम तो मुझे बल्कि हदिया दिया करो, मैं तुम्हारे मौलवियों की किताबों की तबलीग करता हूं। तो जिस वक्त उस रईस ने वो मुर्दा मुर्गी इलाके आगे रखी, तो हजरत मौलाना जामी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, भाई जिस बर्तन में तुमने ये मुर्गी पकाई है वो बर्तन ले आओ, और उसमें जितना इसका गोश्त बाकी है वो सब ले आओ। उन्होंने कहा, हजरत क्या बात है, हमने अच्छी अच्छी बोटियां तो आपको दे दी हैं सारी। फरमाया, नहीं, अच्छी बुरी बोटियों का सवाल नहीं, बस वो लाओ। वो ले आए, जब वो ले आए तो इन्होंने वो प्लेटों में जो डाली हुई थी बोटियां और शोरबा वगैरह, वो भी सारा उस अंडिया में जिसमें वो मुर्गी पकाई गई थी उसमें डाल। अब देवबंद के बड़े मौलवी सदर मुदर्रिस चेयरमैन यानी असातिज़ा के टीचर्स के चेयरमैन ये कहते हैं कि हजरत मौलाना जामी ने उस हंडिया पर हाथ रखा और कहा, कुम बे इज़्निल्लाह, उठ अल्लाह के हुक्म से, तो वो मुर्गी जिंदा हो गई। फरमाया, लो अब अल्लाह का नाम लेकर इसको जिबा करो, फिर पकाओ, जब पक जाएगी तो मैं आ जाऊंगा। ये देवबंद के मौलवी ने लिखा है, मौलवी अनवर शाह साहब कश्मीरी ने, फैजुल बारी शरा बुखारी, बुखारी की उन्होंने शरा लिखी अरबी में, उसका नाम है फैजुल बारी, उसके अंदर लिखा हुआ है। मैं सुनी सुनाई बातें नहीं करता, मेरे पास सब किताबें अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद, कोई मेरा हवाला गलत नहीं साबित कर सकता। एक बात, इतने बड़े तो वली अल्लाह थे और आलिम भी बड़े कि उनकी किताबें दीनी मदारिस में पढ़ाई जाती थी, निसाब में दाखिल हैं, बहुत बड़े आलिम भी थे, और आशिक कितने बड़े थे ये बता रहा है, आशिक कितने बड़े थे, आशिक कितने बड़े कि जब हज करने गए तो मक्के शरीफ में थे, अब मदीने शरीफ जाना था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के के हाकिम को ख्वाब में मिले कि मौलाना जामी अब्दुल रहमान जामी ये जो आए हुए हैं, इनको मेरे मदीने ना आने देना। सुबह तलाशी शुरू हो गई, पकड़े गए, गवर्नर साहब के सामने पेश हुए, गवर्नर ने कहा, आपको मदीने शरीफ जाने की इजाजत नहीं है। ये कैसे रुके रहते, ये तो आशिक थे, ये तो हुजूर की बारगाह में अर्ज किया करते थे, या रसूल अल्लाह बसुए खुद मरा राहे नुमा, ताजे फरके सर कदम साजम से दीदा पाकुनम। या रसूल अल्लाह, अगर आप मुझे अपनी बारगाह में अपने दरबार में बुलाएं तो हुजूर मैं इन कदमों से चलकर नहीं आऊंगा, एक कदम अपनी आंखों का बना लूंगा, एक कदम अपने सर का बना लूंगा, आंखों के बल सर के बल चलकर आऊंगा। ये तो ऐसे आ सकते, ये कैसे रुकते, ये चल पड़ते। उस जमाने में मोटरें तो थी नहीं। नबी करीम अलैहिस्सलाम दोबारा हाकिम मक्का को ख्वाब में मिले कि मैंने तुझे मना किया था उसको ना आने देना, और वो चल पड़ा।
और रास्ते में उसको वापस ले जाओ। गवर्नर साहब ने तेज रफ्तार घोड़ों पर सिपाहियों को दौड़ाया, उन्होंने पकड़ लिया लेकर। जब फिर पेश किया तो गवर्नर साहब ने कहा, मैंने तुम्हें कहा था तुम्हें मदीने शरीफ जाने की इजाजत नहीं, तो तुमने मेरे हुक्म की खिलाफ वर्जी की और तुम चले गए। मौलाना जामी खामोश खड़े थे, हुक्म दिया इसको जेल में बंद कर दिया, जेल में डाल दिए गए, कैद कर दिए गए। जब कैद कर दिए गए तो नबी करीम अलैहिस्सलाम तीसरी मर्तबा गवर्नर मक्का को खान में मिले, फरमाया तूने उसको कैद कर दिया है, वो कोई मुजरिम नहीं, मैंने मदीने शरीफ आने के वास्ते इसलिए रोका है कि ये मेरे मदीने में ना आए, इसलिए कि ये इस किस्म का आशिक है, अगर मेरे रोजे पर आ गया तो मुझे बाहर निकल के मिलना पड़ेगा। अगर मेरे रोजे पर आया तो मुझे रोजे से बाहर निकल के मिलना पड़ेगा, और अगर मैं रोजे से बाहर निकल आया तो कितना हो जाएगा। इससे आप अंदाजा करो कि मौलाना जामी कितने बड़े आशिक थे हुजूर। अब वो देखो क्या कहते, कितने दर्जे वाले, मुर्दे को जिंदा करते, साहिबे करामत, इलम कितना, इश्क कितना, और आजी देखो। हाँ, आजी का ये आलम है, हुजूर की बारगाह में अर्ज कर चुके, कहते हैं सगतरा नामे जामी काश बूदे, या रसूल अल्लाह ऐ काश आपका कोई कुत्ता होता उसका नाम जामी होता, तो जब आप अपने उस कुत्ते को फिदाए फिदाए नक्शे नाले नत कुनम जान या रसूल अल्लाह, फिदाए नक्शे नाले नत कुनम जान या रसूल अल्लाह। क्या कह रहे हैं, या रसूल अल्लाह अगर कभी आप करम फरमा दे, आप तो बड़े करीम हैं, बर करीमा कार हाथ दुश्वार ने, करीमों पर कर्म करना कोई मुश्किल नहीं होता, आप तो बड़े करीम हैं, अगर हुजूर आप कभी मुझ गुनाहगार की तरफ, कभी मेरी बस्ती की तरफ, कभी मेरे गरीब खाने की तरफ आप तशरीफ ले आए, तो मैं गरीब मिस्कीन नादार क्या खिदमत कर सकता, क्या हदिया पेश कर सकता। हाँ, इतना कर दूंगा कि जब आप तशरीफ लाएंगे ना तो जहां आपकी जूती का निशान होगा वहां मैं अपनी जान कुर्बान, आप पर नहीं, आपके पैर पर नहीं, नालैन पर भी नहीं, नालैन के निशान पर, वो जमीन पर जो आपकी जूती का निशान पड़ेगा उस निशान पर जान वार। फिदाए नक्शे नाले नत को नम जान या रसू, चुसुए मन गुजरारी मने मिस्कीज़े नादारी, फिदाए नक्शे नाले नत को नम जान या रसूल अल्लाह। तो दर्जे यूं नहीं मिलते, दर्जे उन्हीं को मिले जिन्होंने हुजूर की सनाखानी की, तारीफ की और गुलामी के दावे किए, आशिक बने, सब कुछ निसार किया, उनको मिले। ये जो कहते फिरते हैं हमारे ही जैसे थे, ये शिर्क है, ये बिदत है, इनको क्या पता। असल में मैं आपको बताऊं बात क्या है, बस सौ की एक ये समझ लो कि इनको इश्को मोहब्बत की दौलत नहीं मिली। इलम मिला, इलम मिला है, और इलम कोई बात नहीं है, इलम शैतान के पास बहुत है, शैतान जैसा कोई है इनमें मौलवी मुअल्लिमुल मलकूत था, जितना इलम उसको था कितना बड़ा आलिम था,
इबादत भी उसने कितनी की थी। अरे इन्होंने को 30-40-50 साल इबादत की होगी, उसने तो 6 लाख बरस की थी। मगर बोलो इल्म और इबादत काम आई? जब ताजीम नहीं की हुजूर के नूर की, आदम की ताजीम इसलिए नहीं की, आदम की ताजीम नहीं की, आदम की पेशानी में हुजूर का नूर था, तो जब हुजूर के नूर की ताजीम न की तो बोलो इल्म इबादत काम आई? मर्दूद हो गया। तो याद रखो इल्म चाहे कितना हो, जब तक हुजूर का इश्क न हो इनमें इश्क नहीं। इश्को खाली जो इश्क वाला होता है ना, वो ये नहीं कहता हुजूर की जालियों को हाथ लगाना शुरू करो, वो जालियां कुर्बान जाइए उन जालियों को। इश्क वाला तो कहता है महबूब की गलियों में फिरने वाले कुत्तों के भी पैर चूमो, महबूब की गलियों की खाक भी आंखों का सुरमा बनाओ, एक अंदर हाथ लगाना शुरू करो। तो इनको असल में, और इश्क जिस दिल में नहीं वो दिल नहीं, और यार के रहने की वो मंजिल नहीं। जिस दिल में इश्क नहीं, और याद रखो इल्म पढ़ने से नहीं बनता वली, जब तलक दिल में ना हो इश्क़े नबी। इनको इश्क, इश्क से खा, और ये बातें हैं अहले इश्क। इश्क वालों की दुनिया और है। अल्लाह ताला से नबी करीम का इश्क मांगा था कि या अल्लाह अपने महबूब का इश्क अता करो। देखो ये इमाम साहब सुभान अल्लाह एक बड़ा प्यारा शेर फरमाते हैं, फरमाते हैं नबी करीम की शान समझ में नहीं आ सकती। कैसे भाई, कमाल कर दिया, शेर फरमाया है कमाल कर दिया। फरमाते हैं कशम से ताज हो रो लिलाई नैने में वो दिन सगीरातम वाता किलो तरफो मिन आमामी मौलाया सल ले वसल्लिम दाए मन आबादन आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्ले हेवी। ये आरिफ लोग हैं साहिबे इरफान, देखो किस तरह समझाया। फरमाते हैं जो सूरज को दूर से देखता है वो कहता है सूरज इतना सा है, उसको सूरज कितना नजर आता है, छोटा सा प्लेट जितना, क्योंकि वो दूर है। तो दूरी की वजह से उसने सूरज की अजमत कि वो कितना बड़ा है वो नहीं है। और जो करीब रहता है वो सूरज को देखने की ताकत नहीं रखता, क्योंकि सूरज की रोशनी इतनी तेज है कि दूर से देखो तो आंखों को खीरा कर देती है, तो करीब से उसको कैसे देखा जाएगा। तो करीब वालों ने इसलिए नहीं समझा कि सूरज की रोशनी ने आंखों को खीरा कर दिया, और दूर वालों ने इसलिए नहीं समझा कि दूर से देखने में वो छोटा नजर आता है। हुजूर आफ्ताब हैं, हुजूर की शान को अल्लाह ही जानता है। अब मैं एक बात करता हूं, सहाबाए किराम जो हुजूर के करीब रहते थे हुजूर की शान को कमा हक्को हूं उन्होंने भी नहीं जाना। अल्लाह के सिवा शान मुस्तफा को कमा हक्को हूं कोई नहीं जानता। ये मैं नहीं कहता, सरकार खुद फरमाते। बोलो हुजूर की उम्मत में सबसे अफजल कौन है? हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने, हुजूर ने उनसे फरमाया, नबी करीम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक से फरमाया। क्या फरमाया? या अबा बकर
वल्लदी बासनी बिलहके लम यारिफनी हकीकतन गैरो रब्बी। ए अबू बकर, मुझे कसम है उस जात की जिस जात ने मुझे हक के साथ भेजा है, मेरी हकीकत को मेरे रब के सिवा किसी ने जाना ही नहीं, पहचाना ही नहीं। न हलीमा भेद खुला है ये, न मकाम चून चिरा है ये, तू खुदा से पूछ वो कौन थे तेरी बकरियां जो चरा गए। हुजूर की शान को किसी ने, जहां तक किसी की रसाई, जितनी किसी का दर्जा मर्तबा था उतना ही उसने समझा। असल हुजूर की कमा हक हो शान अल्लाह जानता। यहां मैं एक बात, हुजूर के हुस्न व जमाल के आगे पर्दे थे, पर्दे। चुनाचे शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरे बादशाह अब्दुल रहीम साहब ने नबी करीम को ख्वाब में देखा। मैं सूरह यूसुफ की तफसीर में आपको बता चुका, तो फरमाते हैं शाह वलीउल्लाह साहब के मेरे बाप ने हुजूर की खिदमत में अर्ज किया, या रसूलल्लाह यूसुफ अलैह सलाम को मिस्र की औरतों ने देखा तो उन्होंने अपने हाथ काट लिए, और आपको देखकर किसी का ऐसा हाल नहीं हुआ तो क्या बात। हुजूर ने फरमाया जमाली मस्तूर नान आयुन नास गैरतम मिन अल्लाह अज्जा वजल। ए अब्दुल रहीम, अल्लाह ने अपनी गैरत मोहब्बत की वजह से मेरे जमाल को लोगों की आंखों से छुपा दिया, मेरा हुसन पोशीदा। क्यों पोशीदा है? ये बड़ी प्यारी बात, गैरत मिन अल्लाह। ये क्या बात कह रहे हैं? ये मोहब्बत वाले समझ सकते हैं, दूसरे नहीं समझ सकते। मोहब्बत वाला जो होता है ना आशिक, वो चाहता है मेरे माशूक को मेरे सिवा कोई और ना दे, मेरे महबूब को मेरे सिवा कोई और ना दे, क्योंकि कोई और देखेगा तो उसको भी मोहब्बत हो जाएगी, वो भी इश्क करेगा। तो ये कोई आशिक नहीं चाहता कि मेरे माशूक से कोई और भी मोहब्बत करे, मेरे महबूब से कोई। तो फरमाते हैं नबी करीम के चूंकि मैं अल्लाह का महबूब हूं, तो अल्लाह ने मेरे हुसन को लोगों की आंखों से इसलिए छुपा दिया है कि अल्लाह की गैरत गवारा नहीं करती कि उसके महबूब को कोई और भी देखे। अल्लाह फरमाता है अपने महबूब को मैं ही देखूं कोई और, अल्लाह की गैरत गवारा नहीं करती कि उसके महबूब को कोई और भी देखे। और हुजूर फरमाते हैं अगर मेरा पूरा हुस्न जाहिर हो जाए ना, तो उधर तो सिर्फ उंगलियां ही कटी थी, इधर सारी कायनात का निजाम ही दरहम और बरहम हो जाए। इसी वास्ते हजरत मौलाना हसन रजा खान साहब फरमाते हैं एक झलक देखने की ताब नहीं आलम को, एक झलक देखने की ताब नहीं आलम को, वो अगर जलवा करे कौन तमाशाई हो, वो अगर जलवा करे कौन तमाशाई हो। अगर हुजूर का हुस्न जाहिर हो जाए कोई ताब नहीं ला सकता, तो बहर सूरत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बड़ी शान। कसीदा बुर्दा शरीफ के चंद अशआर और फरमाते हैं जाअत ले दावत हिल अशजारो साजे दातन तमशी इलई हे आला साकिन बेला कादामी मौलाया सल्ले व सल्लिम दाएमन आबादन आला हबी देखा फैल खल के कुल्ले भी। फरमाते जात
लेदावत हिल अशजारो साजिदर। नबी करीम ने दरख्तों को बुलाया तो दरख्त सजदा करते हुए आपकी बारगाह में तमशी इलैह है, वो आपकी तरफ चलते हुए आए। अला साकिन बिला कदमी, हालांकि उनके पैर नहीं थे मगर अपने तनों के ऊपर ही चलते हुए आपकी बारगाह में आए और आकर झुक गए। हुजूर ने दरख्तों को इशारा करके बुलाया तो आए, पत्थरों को इशारा किया तो वो आए। ये हुजूर अलैहिस्सलाम का मोज, अल्लाह अकबर, ये अब हुजूर के मोजज़ा उन्होंने बयान करने शुरू कर दिए। फरमाते हैं अक्सम तो बिल कामर मुनशक इन्ना लाहू मिन कल्बे ही निस्बतम मबरूरतल कासामी मौलाया सल ले वसल्लिम दाएमन आबादना ला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्लेहमी। फरमाते हैं मुझे कसम है उनके मौजदा शक्ल कमर की। हुजूर का मौजदा शक्ल कमर चांद को दो टुकड़े। इस मौजदे का जिक्र कुरान में भी है, एक तराबत सात वन शक्ल कमर वही आयतन योड़े दू वकूलू सेहरुम मुस्तमिर। मुफस्सरीन का इस पर इजमा, सही हदीसों के अंदर और बेशुमार दलाइल मैंने अपनी किताब जिक्र जमील के अंदर इसको बड़ी तफसील के साथ बयान किया। तो फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने चांद को दो टुकड़े किया और जिस तरह चांद से लोगों को रोशनी पहुंचती है इसी तरह नबी करीम की रोशनी से आलम जगमगाया, और जिस तरह चांद आफ्ताब के नूर से मुस्तफाद है इसी तरह लोगों के कुलूब के अंदर जो ईमान का नूर है वो हुजूर अलैहिस्सलाम का नूर है। सुभान अल्लाह। आगे हुजूर का गार में जाना, हिजरत की रात और सिद्दीक अकबर का साथ होना, ये सारा वो गार का वाकया बयान किया। लो मियां सुनो, शेर में एक सुना रहा हूं क्योंकि इसके अंदर एक मसला है। फरमाते हैं इमाम शरफुद्दीन बोसीरी फरमाते हैं वलल तमस्तो वलल तमस्तो गे नारैने मिन यादे ही इस इल्लस्तलम तुन्नदा मिन खैरे मोस्तालेमी मौलाया सल्ले वसल्लिम दाएमन आबादना ला हबीबे का खैरिल खल्के कुल्लेमी। फरमाते हैं अल्लाह अकबर अल्लाह, कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दस्ते मुबारक में दुनिया और आखरत की नेमतें और बरकतें और जो कुछ किसी को मिलता है आपके तवस्सुल और आपके वसीले से मिलता है, तो मैंने भी जो कुछ पाया हुजूर के तवस्सुल हुजूर के वसीले से पाया, तो जो मुझे हुजूर की बारगाह से अता हुआ मैंने उस हाथ को बोसा दिया जिस हाथ की बदौलत मुझे ये सब नेमतें मिली, उस हाथ को बोसा दिया जिस हाथ की बदौलत ये सब नेमतें मिली। आगे लिखते हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जो कोड़े थे उनको हाथ फेर के तंदुरुस्त किया, मुर्दों को जिंदा किया, गैब की खबरें दी और हुजूर अलैहिस्सलाम की जात से बेशुमार मोजज़े जाहिर हुए। मोजज़ात का बयान करते करते आखिर में एक बात कहते हैं, कहते हैं अगर हुजूर की पूरी शान जाहिर हो जाती तो मोजज़ात क्या हुजूर का नाम लेने से मुर्दे जिंदा हो जाते। कितनी हुजूर की शान है।
अगर सारी शान अल्लाह ताला जाहिर कर देता तो फिर यह बात होती कि हुजूर का नाम लेने से सिर्फ मुर्दे जिंदा हो। तो सुभान अल्लाह, इन लोगों ने सरकार की शान को समझा। अब सुनिए, गौर के साथ सुनिए, जो लोग हुजूर की शान को नहीं ना मानते उनके बारे में तो एक शेर सुनना चाहिए ना, वो तो जब तक चटनी ना हो मजा नहीं ना आता। और ये जो नहीं ना मानते इनके बारे में भी एक शेर कहते, इमाम साहब फरमाते हैं, कद कद तुनके रुलाएनो दो शमसे मिन रामा दिन वायुन के रुल फमो तामल माए मिन साकामी मौला या सल ले वसल्लिम दाएमन आबादन आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्ले भी। फरमाते हैं जिसकी आंखें दुखती हो, जिसकी आंख दुखती हो, सूजी हुई हो, जिसकी आंख में तकलीफ हो, उसको सूरज की रोशनी अच्छी नहीं लगती। और वयुन के रुल फम्मो तामल माए मिन सकामी, जो बीमार होता है उसको मीठा पानी भी कड़वा लगता है, कड़वा लगता है। तो इसी तरह फरमाते हैं, जो लोग हुजूर की शान को नहीं ना मानते इनकी आंखें जो है ना वो ठीक नहीं है, इनकी आंखों में तकलीफ है, आंखें सूजी हुई है इनकी, बीमार, जैसे बीमार दुखती आंख को सूरज अच्छा नहीं लगता, इनको हुजूर की शान अच्छी नहीं लगती। और जिस तरह बीमार आदमी को मीठा पानी कड़वा लगता है, इनको भी हुजूर की शान अच्छी नहीं लगती। तो इमाम साहब पता क्या फरमा रहे हैं, फरमा रहे हैं अगर कोई बाद हासिद बाद मुनकिर नहीं मानते तो तुम इसकी परवाह न करो, इसलिए कि बहुत सी दुखती आंखों को सूरज अच्छा नहीं लगता, बहुत से बीमारों को मीठा पानी भी कड़वा लगता है। तो यही हालत इनकी है। इमाम साहब फरमाते हैं जो हुजूर की शान को नहीं मानते उनकी यही हालत। आगे हुजूर के मेराज शरीफ के बारे में लिखते कि सरकारे दो आलम मेराज की रात गए तो मस्जिद अक्सा में सारे नबियों ने आपको अपना इमाम और पेशवा बनाया, और नबी करीम काबा का हुसैन की मंजिलों में जलवागर हो। इसी तरह हुजूर की सारी शान बयान करें, बहुत बड़ा कसीदा, अब क्या कुछ मैं बयान करूं। अब चंद शेर सुन लो, ईमान अफरो फरमाते हैं, व मन तकुन बे रसूलिल्लाह नुसरतुहु इन तलकाहुल उस दो फी आदा में हाता जेमी मौलाया सल ले वसल्लिम दाएमन आबादन आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्लेहेनी। सुभान, पता क्या फरमा रहे, वमन तकुन बे रसूलिल्लाह नुसरतुहु, जिसके वास्ते नबी करीम अलैहिस्सलाम की मदद हो, जिसके वास्ते रसूलुल्लाह की मदद हो, यानी जिसके मददगार रसूलुल्लाह हो, इन तलकाहुल उस दो, अगर वो शेरों के मुंह में भी चला जाए, शेरों और भेड़ियों के मुंह में भी चला जाए तो उसको कोई खतरा नहीं है जिसके रसूलुल्लाह मदद का। क्यों भाई, ये कहते हैं रसूलुल्लाह को मददगार समझ रहे शेर। और इमाम साहब क्या फरमाते हैं कि जिसके रसूलुल्लाह मददगार हो वो अगर शेरों के मुंह में भी चला जाए तो फिर भी उसको कोई खौफ व खतरा नहीं है, क्योंकि रसूलुल्लाह उसके मददगार। आगे चलिए, सुभान, दूसरा शेर इससे ज्यादा ईमान रखो, फरमाते हैं, वलन तरा मिन वली गैरा मुन्तासिरिन बेही वाला
بنا عدو بن غیر منقاسم مولا یا صل لے وسلم دائما آبادا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. کیا فرما رہے ہیں؟ ولن ترا ولن ترا من ولی غیر منتصح. لو ترجمہ انہی کے مولوی کا سنو. اور تو ہرگز نہیں دیکھے گا آپ کے کسی دوست کو کہ اس کی آپ کہ اس کو آپ کی مدد نہ پہنچی ہو. پھر سنو. تو ہرگز نہیں دیکھے گا آپ کے کسی دوست کو کہ اس کو آپ کی مدد نہ پہنچی. یعنی جو بھی رسول اللہ کا دوست ہے, رسول اللہ سے محبت رکھنے والا ہے, اس کو رسول اللہ کی مدد پہنچتی, اس کو رسول اللہ کی مدد پہنچتی. اور آگے کیا کہتے ہیں؟ ولا من عدو غیر منقاسم. اور ان کا کوئی دشمن تو نہیں دیکھے گا جس کو کبھی شکست پاس نہ ہوئی ہو. جو رسول اللہ کے دوست ہیں, رسول اللہ کے محب ہیں, ان کے ساتھ رسول اللہ کی مدد ہوتی ہے, ان کو رسول اللہ کی مدد پہنچتی ہے, تو وہ ہر جگہ غالب رہتے ہیں, وہ کامیاب ہوتے ہیں. اور جو رسول اللہ کے دشمن ہیں وہ ہمیشہ مغلوب, ان کو شکستیں فاش ہوتی, اسی واسطے سامنے نہیں نہ آتے. ہاں فرماتے ہیں جن کو رسول اللہ کی مدد پہنچتی ہے وہ غالب رہتے ہیں, کامیاب ہوتے ہیں, اور جو دشمن ہوتے ہیں وہ مغلوب ہوتے ہیں, ان کو شکست فاش ہوتی, اس لیے کہ ان کے ساتھ رسول اللہ کی مدد نہیں ہوتی. ہو کیسے؟ یہ رسول اللہ کی مدد کے قائل ہی نہیں, یہ تو رسول اللہ کی مدد کو شرک سمجھتے. اور ہم کہتے ہیں رسول اللہ کی مدد یہ اللہ کی مدد, اور اللہ کی مدد رسول اللہ کی مدد. تو فرماتے ہیں جتنے بھی رسول اللہ کے دوست ہیں, رسول اللہ سے محبت رکھنے والے ہیں, ان کو رسول اللہ کی مدد پہنچتی ہے. تو معلوم ہوا کہ سلف صالحین کا یہی عقیدہ تھا کہ رسول اللہ مدد کرتے ہیں, اپنے غلاموں کی, اپنے محبوں کی مدد کرتے ہیں. اور نہیں نہیں ایک شعر ضرور سنانا ہے آپ, قصیدہ بردہ شریف کا. ان پاک لوگوں کے عقیدے دیکھو, لکھتے ہیں فإن من جودك الدنيا ودلاتها ومن علومك علم اللوح والقلم مولايا صل لي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ شعر ایسا ہے, اسی ایک شعر میں آپ دیکھیے کیا فرما رہے ہیں. فرماتے ہیں فَإِنَّ مِنْ جُودِكَ الدُّنْيَا وَدَرَّتَهَا. یا رسول اللہ یہ دنیا اور آخرت, دنیا اور آخرت, یہ دونوں جہان آپ کی سخاوتوں میں سے ایک سخاوت ہے. دونوں جہان آپ کی سخاوتوں میں سے ایک سخاوت ہے. اور آگے کیا کہتی ہیں؟ وَمِنْ عُلُومِكَ عِلْمَ اللَّوْحِ وَالْقَلَمِ. لوہے محفوظ کا علم, لوہے محفوظ کا علم اور قلم کا علم آپ کے علموں میں سے ایک علم ہے. یا میرے دوستو خدا کے لیے اس شعر کو نہایت توجہ کے ساتھ سنیں. پہلا مصرع تو یہ ہے کہ فإن من جودك الدنيا ودرتها, دنیا اور آخرت آپ کی سخاوتوں میں سے ایک سخاوت. حضور اتنے سخی ہیں کہ یہ دنیا اور آخرت دونوں جہان آپ کی سخاوتوں میں سے ایک سخاوت. وَمِنْ عُلُومِكَ,
और या रसूल अल्लाह आपके उलूम में से इल्म लोहे वल कलामी, लोहे महफूज और कलम का इल्म आपके इल्मों में से एक इल्म है। अब आप जानते हैं लोहे महफूज में कुल शय का इल्म। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है वकुल्लो सगीरिम व कबीरिम मुस्तफर, हर छोटी बड़ी चीज लोहे महफूज पर लिखी हुई। ला हब्बतिन फी ज़ुलुमातिल अर्दे वला रतबिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबिन मुबीन, और ना कोई खुश और ना कोई तर चीज है मगर वो किताबे मुबीन यानी लोहे महफूज में। तो लोहे महफूज में कुल शय का तफसीली हाल लिखा हुआ। और अल्लाह ने कलम को पैदा किया, और हदीस शरीफ में आया, पर उलामा से पूछ लो, हदीस शरीफ उठाकर देख लो, अल्लाह ने कलम को कहा उक्तुब, ए कलम लिख, तो कलम ने कहा मा अक्तुबो, मैं क्या लिखूं। अल्लाह ने फरमाया उक्तुब मा काना व मा सयकून, जो कुछ हो चुका है जो कुछ होने वाला है सब लिख, तो कलम ने लिख दिया। तो कलम को कितना इल्म है, जो कुछ हो चुका जो कुछ होने वाला, लोहे महफूज में हर शय का तफसीली इल्म। और इमाम क्या फरमाते हैं वमिन उलूम का इल्म लोहे वल कलम, लोहे महफूज और कलम का इल्म आपके इल्मों में से एक इल्म है यार। की किताब मेरे पास मौजूद है, उसके अंदर लिखा है कि नबी करीम को दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं। किताब में लिखा है कि शैतान और मलकुल मौत का इल्म हुजूर के इल्म से ज्यादा था। किताब में लिखा है अगर बाद उलूम गैबिया हुजूर को हासिल थे तो इसमें हुजूर की कोई खसूसियत नहीं, ऐसा इल्म गैब तो हर आदमी को, हर पागल को, हर बच्चे और हर जानवर को भी हासिल। हुजूर के इल्म पाक को जानवरों बच्चों पागलों से तस्बीह दी है, किताबें मेरे पास मौजूद। तो हमारा जो इनसे इख्तिलाफ है वो ये है कि ये हुजूर अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी और बेअदबी करते, और हमें इनसे कोई जाती इख्तिलाफ नहीं। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों सुनो, वो फरमाते हैं कि दुनिया और आखिरत हुजूर की सखावतों में से एक सखावत है, और लोहे महफूज और कलम का इल्म आपके इल्मों में से एक इल्म। इस तरह पहले तो उन्होंने हुजूर की तारीफ, बड़ी तारीफ, आहा आखिर बात खत्म कर दी कि हुजूर की शान बयान हो ही नहीं सकती, शान नहीं बयान हो सकती। और शान बयान करके फजाइल बयान करके अब कहते हैं या रसूल अल्लाह अब मेरी मदद की, अब फरियाद करते या अकरमल खल्क माली मन आलूज़ो बेही सिवा का इंदा हुलू लिलहादे सिल्ला मामी मौला या सल ले वसल्लिम दाएमन आबादन आला हबी बेका फैरिल खल्के कुल्ले हेमी। हुजूर को फरियाद, तर्जमा ही नहीं कही सुनो, ऐ बुजुर्ग तरीने मखलूकात या ऐ बेहतरीने रसूल बवक्ते नुजूले हादसाए अजीम व आम के आपके सिवा कोई ऐसा नहीं जिसकी मैं पनाह में आऊं, सिर्फ आपका ही भरोसा है यार। तो हुजूर मेरी मदद करो, बड़ी शान बयान करके, बड़े औसाफ बयान करके हुजूर की सीरत, हुजूर की शान, हुजूर के फजाइल बयान करके आखिर में ये फरियाद या कह के पुकार। तो सरकार ने करम फरमाया, जैसा कि मैंने आपको बताया कि अपनी मजलिस में हुजूरी का शरफ बख्शा, हाथ फेर के तंदुरुस्त किया और चद्दर अता फरमाया। एक बात और कहते हैं आखिर, देखो देखो अकीदा देखो,
क्या पाक लोग थे। अल्लाह फरमाते हैं फइन्ना ली जिम्मा तम मिन हो बेतस वे याती मोहम्मदन वाह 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 फिल खल्के भी जे मामी मौलाया सल ले वसल्लिम दाए मन आबादन आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्ले हेमी। फरमाते हैं जरा शेर शुरू फइन्ना ली जिम्मा तम मिन हो बेतस मेजा की। फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिम्मे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मेरे वास्ते जिम्मेदारी है, हुजूर की तरफ से मेरे वास्ते जिम्मा है यानी जमानत है गारंटी है। किस बात की? शफात की, बख्शिश की। क्यों? फरमाते हैं बेतस में यतीम मोहम्मद है कि मेरा नाम है मोहम्मद, मेरा नाम है मोहम्मद, तो जब मेरा नाम मोहम्मद है तो मेरी तो जरूर जवाब करेंगी, मेरी तो जरूर बख्शिश हो जाएगी, तो मैं तो बस समझता हूं कि सरकार ने जिम्मा ले लिया मेरा, सरकार मेरे सामने। अब इन्होंने लिखी है ना शरा देवबंद के मौलवी ने, तो अब उसकी शरा में हदीस लिख दी, कमाल कर दीजिए, अल्लाह लिखवा देता है, ये ना लिखते तो हमारे लिए बड़ी मुसीबत हो जाए। तो लिखते हैं हदीस शरीफ में वारिद है कि जिसका नाम मोहम्मद होगा वो दोजख में नहीं जावेगा। ये देवबंद के मौलवी, और खुदा के लिए सोचो जो हुजूर के नाम पर अपना नाम रख ले तो हुजूर के नाम की बरकत से वो दोजख में ना जाए तो फिर हुजूर की शान क्या हो, जिसके नाम में इतनी बरकत है उसकी जात में कितनी बरकत। ये देवबंदियों के मौलवी ने लिखा है कि हदीस शरीफ में वारिद है नबी करीम ने फरमाया है कि जिसका नाम मोहम्मद होगा वो दोजख में नहीं जाएगा। तो ये थी ना इमाम, इनको तो सारी अधूरे मालूम थी, तो ये कहते हैं मेरा तो मुझे तो कोई फिक्र ही नहीं, क्योंकि नबी करीम ने फरमाया जिसका नाम मोहम्मद होगा वो दोजख में नहीं जाएगा। तो इमाम शरफुद्दीन जिन्होंने ये कसीदा लिखा वो कहते हैं मेरा नाम भी मोहम्मद है तो मेरे दोजख में जाने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता, सरकार मेरी शफात करेंगे, सरकार ने तो मेरी बख्शिश का जिम्मा ले लिया। कितने प्यारे अकीदे, कितने मुबारक अकीदे, कितने मुबारक नजरियात हैं। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह, सरकार की बड़ी शान। मैं कहता हूं इस पूरे कसीदे को अगर आप पढ़ें तो आप कहेंगे तो वाकई इन लोगों ने हुजूर की शान को समझा, हमें तो पता ही हम समझ सकते इतनी बुलंद शान। आखिर में सरकारे दो आलम की बारगाह में दुरूद और सलाम का हदिया पेश करते, कहते हैं वाजल्ले साहबिन वाजल्ले सोहबिन सलातिन मिन का दाए मातन आला नबी बे मुनहल वामुन साजेमी मौलाया सल ले वसल्लिम दाए मन आबादन आला हबी बेका खैरिल खल्के कुल्लेमी। क्या मतलब? वादल ले सोहबे, कहते ए मौला तू दुरूदो सलाम के बादलों को ये हुक्म दे, इजाजत दे कि वो तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमेशा बरसते ही रहे। क्या कहते हैं? या अल्लाह तू दुरूदो सलाम के बादलों को इजाजत दे, हुक्म दे कि वो तेरे नबी पर हमेशा बरसते रहे, यानी तेरे नबी पर हमेशा दुरूद सलाम की बारिश होती रहे। सुमर्रे वान अबी बकर वान उमर वान अली यिवान उस्माना दिल का रावी मौलाया सल्ले वसल्ले दाए मन अबदन आला हबीब
देगा खैर ली। हुजूर के बाद फिर हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान और हजरत अली, अल्लाह उनसे राजी हो, उन पर दुरूद सलाम। वल आले व सहदे सुम्मता दे नालाहुम अहले तो का वन्नो का वल हिल में वल कारामी मौलाया सल ले व सल्लिम दाए मन अबादन आला हबी देखा फैरिल खल के कुल ले भी। हुजूर की आल, हुजूर के असहाब और फिर ताबईन और फिर जितने भी अहले तकवा, अहले परहेजगारी हैं और जितने भी नेक बुजुर्ग हिलम इलम वाले बुजुर्ग हैं, या अल्लाह सब पर करम। और ये आला सहाब और ताबईन जो तकवे परहेजगारी इलम हिलम वाले थे, इन सब पर भी दुरूद व सलाम। आगे फिर सबके लिए दुआ फरमाती हूं। या रब्बे बिल मुस्तफा अबलिग मकासिदाना वग़फिर लना मा मदा या बारे अन्ने आमी मौला या सल ले व सल्लिम दाए मन अबदन आला हबीबे का बल्कि कुल लेवी। देखो पहले लोगों के अकीदे, या रब्बे बिल मुस्तफा अबलिग मकासिद, है अल्लाह अपने नबी के वसीले से मुस्तफा के तुफैल हमारे मकासिद को पूरा कर, हमारी मुरादों को पूरा फरमा। वग़फिर लना मा मदा या बारे अन्यामी, जो कुछ पहले हो चुका सो हो चुका, या अल्लाह हमारी पिछली सताए माफ कर, पिछले गुनाहों को माफ कर दे, जो हो चुका सो हो चुका, लेकिन अब तू अपने नबी के तुफैल हमारी मुरादों को। सुभान अल्लाह, मालूम हुआ ये सब लोग वसीले के भी कायल थे, मदद के भी कायल थे। और इतनी तारीफ सरकारे दो आलम की सी है कि मैंने उसकी एक झलक आपको दिखाई, तो मालूम हुआ कि जो हुजूर की तारीफ करते हैं उन पर हुजूर का करम होता है, हुजूर मेहरबानी फरमाते हैं। सरकारे दो आलम ने उनके कसीदे को कबूलियत का शरफ बख्शा, चद्दर अता फरमाई, अपनी हुजूरी का शरफ बख्शा। उसके बाद इस कसीदे को बुजुर्गान दीन ने अपना वजीफा बना लिया, बतौर वजीफा पढ़ते इस कसीदे को पढ़ने वाले वली अल्लाह बन। और आज भी ये मसला है कि किसी को फालज हो जाए, खुदा न करे, तो ये कसीदा पढ़े, इस कसीदे को लिखकर पानी में घोलकर उसको पिलाओ, आंखों की तकलीफ हो तो इस कसीदे को आंखों पर फेरो, दिल पर हो तो किसी बीमार को बीमारी की जगह पर रखने से अल्लाह शिफा दे। लेकिन यकीन और अकीदा शर्त, जब तक यकीन ना हो बात नहीं। ये हुजूर के नाम की बरकत, हुजूर की शान की बरकत है। अल्लाह तबारक व ताला सलफ सालेहीन पाक लोगों के तरीके और अकीदे पर कायम रखे। बात यह है कि हम जो तकरीरें करते हैं उन तकरीरों में कसीदा बुर्दा शरीफ के कोई ना कोई अशार आ जाते, चंद अशार, लेकिन सिर्फ कसीदे बुर्दे शरीफ पर कभी खास तौर पर बाज नहीं किया। अशार तो बाज में कोई ना कोई शेर किसी बाज में आ गया, लेकिन हमारे खान साहब ने फरमाया कि भाई हमने बगैर तुम्हारे पूछे ये उनवान रख दिया है कि कसीदा बुर्दा शरीफ पर तकरीर करे। तो मैंने कहा ठीक, तो मैंने आपके सामने मुख्तसर तौर पर अर्ज किया, असल में ये शेर है बड़े ज्यादा, अगर हर शेर की तशरीह की जाए तो फिर बड़ा वक्त चाहिए। मैंने बतौर नमूना चंद अशार का टूटा फूटा तर्जमा और मतलब व मफहूम आपके सामने बयान किया है। इस कसीदे की बरकत से, इस तारीफ और फजीलत और शान की बरकत से अल्लाह हम सबको मुस्तफीद करे, हम सबको हुजूर की ज़ियारत का शरफ बख्शे, हुजूर की रहमतों से, हुजूर के फयूज़ और बरकात से माला माल फरमाए,
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين لو بھائی بڑی محبت کے ساتھ بڑے ذوق شوق کے ساتھ سلام و سلام کرتے ہیں مصطفیٰ رحمت تیرا کو سلام بیان بھی جاری کرتے ہوا ہے لیکن میں نے سلام بھی ذرا تھوڑا سا زیادہ ہی پڑھنا صرف حضور کے چہرہ مبارک پر سلام سلام تو بڑا لگا لیکن حضور کے چہرہ مبارک حضور کے جیسو مبارک سرے اندر کے بال مبارک فرماتے ہیں وہ کرم کی گھتا گے سوئے مستفا وہ کرم کی گھتا گے سوئے مستفا لکائے اب ریلا پر تیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام شمع بزم ہدایت تیرا کو سلام شمع شان مبارک جس کے ماتھے شفاعت کا تیرا رہا سارے نبیوں نے نفسی نفسی کہہ کے جواب دے دیا جس کے ماتھے شفاعت کا چہرا رہا جس کے ماتھے شفاعت کا چہرا رہا اس جبیل نے سال تیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام شمع بدر ہدایت تیرا کو سلام حضور کی بھویں جن کے سجدے کو محراب دیتا بیتا پر بیلا کو سلام اٹھ گئی دم میں دم آ گیا حضور کی آنکھیں مبارک کس طرح سے اٹھ گئی اجڑے ہوئے بس گئے اس نگاہ نایر تیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام شمع قدروں کی شرم و حیا پر درود نیچی نظروں کی شرم و حیا پر درود اونچی گینی کی رفت تیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت تیرا کو سلام شمع بزم ہدایت تیرا کو سلام حضور کے کان مبارک دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان دور و نزدیک کے سننے والے وہ کان کان لالے کرام تیرا کو سلام مصطفیٰ جان رحمت
बेला को सलाम शमे बद में ही गाया बेला को सलाम दूर के होंठ सरकार के लब मुबारक फरमाती हैं पतली पतली गुले कुदस की पत्तियां हुजूर का चेहरा अल्लाह का फूल समझो और ये होंठ उस फूल की पत्तियां पतली पतली गुले कुदस की पत्तियां उन लबों की नाजा कर बेला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला को सलाम दंदाने मुबारक हदीस भी में आता है इदा बहिका यतला लहु फिल जुदूर हुजूर जब हंसते थे तो दांतों से नूर की शुआएं निकलती थी जिनसे दीवारें रोशन होती वो नूर की शुआएं दीवारों पर पड़ती तो आला हज़रत फरमाती हैं जिनके गुच्छे से लच्छे झड़े नूर के जिनके गुच्छे से लच्छे झड़े नूर के उन सितारों की लुत्फ है बेला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला को सलाम जुबान मुबारक वो जुबान जिसको सब कुल की कुंजी कहे कुल के माने हो जा तो हुजूर की जुबान कुल की कुंजी चाबी जो जुबान से निकलता था वही हो जाती वो जबान जिसको सब कुल की कुंजी कहे उसकी नाफिल हकूमत के लाखो सलाम मुस्तफा जाने रहमत पेला को सलाम शमे बदने हिदायत पेला को सलाम दुआब कहन फूल जो दुआब होता है फूक मुबारक फरमाते हैं जिससे खारे कुएं शीराए जा बने हुजूर ने अपना लुआबे मुबारक खारे कुएं में डाला तो वो मीठा हो गया जिस कुएं का पानी कड़वा नमकीन खारी था वो जिससे खारे कुएं शीराए जा बने उस दाहन की हलावत बेला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला को सलाम शमे बदने हिदायत बेला को सलाम हुजूर अलैहिस्सलाम का चेहरा मुबारक हालात बड़ा लंबा कलाम देता उसमें भी मैंने पैरों तक फिर हुजूर की आल फिर हुजूर के असहाब फिर गौसे आजम बड़ा लंबा सलाम दो चार शेर मैंने आपके सामने पेश किए हैं हुजूर के दहन मुबारक लबों की अलग दांतों की जुबान की और नुआबे मुबारक की आप सुन चुके आप दहन मुबारक मुंह को फरमाते वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा हुजूर का वो मुंह मुबारक जिसकी हर बात अल्लाह की वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा चश्माए इल्म हिकमत बेला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला को सलाम शमे बदने हिदायत उनके मौला के उन पर करोड़ों दुरूद
उनके अस्हाब इतरा तेरा को सलाम हिदमत के कुदसी कहे हाँ रजा या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या इस कसीदा बुर्दा शरीफ की बरकत से और इस कसीदा बुर्दा शरीफ में जिसकी मधुर सुना दी गई जिसकी शान से अभियान की गई है उस प्यारे हबीब की बरकत से अल्लाह की तुम्हारे भाग करें करम फरमा तुझे करम करते हुए के बाद तू अगर मेहरबानी फरमाएगा तो नुकसान नहीं और अगर तू मेहरबानी नहीं फरमाएगा तो तेरा फायदा नहीं मौला की हम तुझे वास्ता देते हैं तेरे हबीब का जो तुझे सबसे ज्यादा प्यार और तुझे ये चर्चा में खबर दिया उस महबूब को जिस तरह आपने जो शरीर पर कर्म फरमाया उसके जिस्म पर हाथ से रहा चद्दर अता कर अपनी हुजूरी का सर पहुंचा हम इस लायक तो नहीं मगर हम पर मामूली नजर कर्म अपनी बेटी अपने नवासे अपने अंगे पैर अपनी उम्मत के और जा क्या रसूल अल्लाह हम पर नजर करूं हम आपके ना लाए उन्नति चाहे कैसे भी है आपके नाम मेरा चाहे कैसे भी है आपकी बार जान लगी सबसे जरूर सलाम पर क्रम जो लोग बहुत अधिक है उनके लिए बहुत उसकी दुआ करो اکاروی اکیڈمی ریپن بی سندھی مسلم ہاؤسنگ سوسائٹی کراچی سے یہ تمام تقاریر آپ آسانی سے حاصل کر سکتے ہیں خطیب پاکستان مولانا محمد شفیع اکاروی کی 200 سے زائد موضوعات پر مختلف کیسٹیں مولانا